तन्न शर्व प्रचोदयात्। साईश्वराय विद्महे सत्यदेवाय धीमहि तन्न शर्व प्रचोदयात्। साईश्वराय विद्महे सत्यदेवाय धीमहि तन्न सर्व प्रचोदयात्। ओम श्री साई राम। परम प्रेममय परम ब्रह्म स्वरूप आम समस्तंकर हृदय निवासी महाप्रभुंक पाद पद्मरे कोटि कोटि प्रणाम। श्री सत्य साई ग्रीष्म शिक्षा शिविरर तृतीय पर्यायर आजि षष्ठ दिवस। आजिर प्रातः अधिवेशनरे योगदान करथिबा समस्त गुरुजन एवं साई चरणाश्रित समस्त जिज्ञासु विद्यार्थी मानंकु सप्रेम सायरा। आजिर विषय वस्तु हेउची द पाथ ऑफ डिवोशन बा भक्तिर मार्ग। आमे समस्त अवगत जे एही ग्रीष्मकालीन शिक्षा शिविरटी भगवानकर मुख निसृत बाणीर इंग्राजी संकलन समर्स आवर्स इन वृंदावन 1972 उपरे आधारित। एही क्रमरे आजिर विषयटी इंग्राजी बहिर 17-19 अध्याय एवं ओडिया अनुवादित पुस्तक अमृत वर्षार 16-18 अध्याय उपरे पर्यवसित। आजिर विषय वस्तु जेपरी विराट आजिर वक्ता मध्य सेपरी जने महान व्यक्तित्व तांकर परिचय प्रदान करिवा पई मु अनुरोध करिवि आमर राज्य संगठनर उपराज्य सभापति डॉक्टर श्री सत्यस्वरूप पटनायक। सायराम लिखित। ओम श्री सायराम। आजिर ए पाथ ऑफ डिवोशन उपर टॉक दबाबी आम गहनरे अछंती भगवान कर पुरातन छात्र एल्युमनस ऑफ भगवान इंस्टीट्यूट ब्रदर त्रिभुवन सचदेव। ब्रदर त्रिभुवन सचदेव का जन्म मध्य प्रदेश इंदौर शहर रे हितला। He completed his schooling in Indore. In fact, he was a Balvika student, came to Bhagwan's fold at the age of 12 years. And subsequently, he went on to study in Bhagwan's Institute, complete his graduation and post-graduation in commerce. He was the first batch. He was a student of the first batch of college in Prashanthi Nilayam. He hails from a family of staunch Sai devotees. And his entire family has been dedicated to Bhagwan's mission. His father was the former state president of Madhya Pradesh, and his mother was a spiritual wing in charge of the state of Madhya Pradesh. Professionally, he is a leading income tax lawyer and a visiting faculty
in the Indian Institute of Management of Indore. He has been associated with Bhagwan's mission in many various capacities. He was, apart from being as a student of Bhagwan, he was fortunate to have taken part in various dramas like Ramakrishna Paramahamsa and Surdas. Selected personally by Bhagwan to play those roles, he has delivered various talks in front of Bhagwan. He was a regular bhajan singer in Prashanti Mandir. And after his education in Bhagwan's institute, he continued to be associated with Bhagwan's organization. He was a district president of Indore. He's also closely associated with Satya Sai Educare and the Institute of Satya Sai Education. Currently, he serves as a member of Sri Satya Sai Trust of Madhya Pradesh and the secretary of the National Council of Sri Satya Sai Schools in India. He is also the secretary of Sri Satya Sai Vidya Vihar at Indore and the executive editor of Sanatan Sarthi in Hindi. So, as we can all see from his introduction itself, that he has been associated with Bhagwan in various capacities, and in each of these capacities, he has had immense experiences. Bhagwan has blessed him with these immense experiences. So we look forward to your talk, brother. We are very grateful to Bhagwan for having blessed us with such a speaker who is multidimensional and multi-talented and has been blessed by Bhagwan in multiple ways. Thank you, Sairam. Over to Brother Tribhuvan Sachdev. Om Shri Sairam. भगवान बाबा के कमल रूपी चरणों में मेरा कोटि कोटि प्रणाम। परम पूजनीय भगवान बाबा जो हम सब के समक्ष आज इस समर कैंप की सभा में विराजमान हो चुके हैं, उनको नमन करते हुए आप सभी का अभिवादन, साईराम। ऐसा माना गया है कि हर युग में भगवान को प्राप्त करने का कोई ना कोई साधन बताया गया है हमारे शास्त्रों द्वारा। हम जानते हैं कि जिस युग में हम रह रहे हैं उससे पहले सबसे पहले सतयुग या कृतयुग होता था, उसके बाद त्रेता युग आया, फिर द्वापर युग आया और अब हम इस कलयुग में रह रहे हैं। हर युग में भगवान को जो प्राप्त करने का साधन बताया गया है उसमें जो सबसे विलक्षण चीज है वह यह है कि जब सतयुग था, यानी जब अधिकांश व्यक्ति सत्य के मार्ग पर चल रहे थे, सत्य का अनुसरण कर रहे थे, धर्म के मार्ग पर चल रहे थे, तो भगवत प्राप्ति का साधन सबसे कठिन था। और ऐसा माना गया है, जैसा भगवान ने हम सबको बताया, कि कृतयुग में सतयुग में भगवान को प्राप्त करने के चार साधन बताए गए हैं। सबसे पहला था तपस, दूसरा था यज्ञ, तीसरा था यज्ञ और आखिरी था योगा। अब तपस शब्द से ही आप समझ सकते हैं कि उस कृतयुग में लोग सैकड़ों बरस तक किसी पहाड़ की चोटी पर, किसी नदी के किनारे, किसी जंगल में सैकड़ों बरस तक की तपस्या करते थे। वह मेडिटेशन करते थे, ध्यान अवस्था में रहते थे और जब इस तपस का जब तपस फलीभूत होता था तो प्रभु कुछ क्षणों के लिए, कुछ मिनटों के लिए अपने दर्शन उस भक्त को देते थे। आप सोचिए कितना कठिन मार्ग था सतयुग में कि आप तब तो कर रहे हैं, आप यज्ञ भी कर रहे हैं, आप यज्ञ का मार्ग भी कर रहे हैं, आप योग भी कर रहे हैं, बट सबसे अधिक था कि आपको तप बहुत करना पड़ेगा, तब जाके भगवान केवल कुछ मिनटों के लिए आपके सामने प्रकट होते थे। अब ऐसा मानते हैं कि जैसे जैसे समय बीतता गया, सतयुग के बाद त्रेता युग आया, तो ऐसा मानते हैं कि उस समय कुछ लोग धर्म पर चलने की अपनी क्षमता खो बैठे,
तो धर्म पर चलने वाले लोग जो धर्म के मार्ग पर चल करके भगवत प्राप्ति को साधन बनाते थे वे व्यक्ति कम हो गए। तो भगवान ने सोचा कि क्यों ना इस युग के व्यक्तियों के लिए एक साधन कम कर दिया जाए जो सबसे कठिन था, और वह था तपस का। तो ऐसा माना जाता है कि त्रेता युग में भगवत प्राप्ति का साधन हो गया यज्ञ, यज्ञ और योगा। अब यज्ञ भी उसमें करने पड़ते थे, और यज्ञ की जो अग्नि होती थी उस अग्नि के अंदर से अग्नि देवता प्रकट होकर के, या जिस भी देव का आप आह्वान कर रहे हैं वह देव प्रकट होकर के दर्शन देते थे, और दर्शन देने के उपरांत जो भी आपकी इच्छा होती उसका निराकरण प्रभु करते थे। अब त्रेता युग भी निकल गया, अब आया द्वापर युग। अब इस द्वापर युग में भगवान ने देखा कि धर्म पर चलने वाले लोगों की संख्या और भी कम हो गई, ऑलमोस्ट जैसे कहते 50% रह गए, आधे रह गए। तो भगवान ने जो चार पद दिए थे, जो चार पांव दिए थे सबसे पहले कृत युग में, तपस यज्ञ, तो इन दोनों में से तपस और यज्ञ को हटा दिया और केवल यज्ञ और योगा रखा। अब इस युग के अंदर भी लोग भगवान को इसी तरह से प्राप्त करते थे, पूजा अर्चना के माध्यम से, ध्यान के माध्यम से। अब आकर के जो था द्वापर युग भी निकल गया। अब जब द्वापर युग भी निकल गया तो आया कलयुग, और हम तो अब रह रहे हैं घोर कलयुग में। तो भगवान ने कहा इस कलयुग में भगवान को प्राप्त करने का एक ही साधन है, एक ही पद रह गया है, और वह है योग। अब हम में से अधिकांश लोग जो हैं वह समझेंगे कि योग का अर्थ है जो हम एक्सरसाइज करते हैं, योगा करते हैं, जिसमें अपने शरीर को मोड़ते हैं और यह सब कार्य करते हैं। तो योग का मतलब भगवान ने बताया वह है भक्ति योग। भक्ति योग जो है जिसके माध्यम से हम इस कलयुग में भगवान को प्राप्त कर सकते हैं। तो आप सोचिए कि कितना आसान कार्य हो गया कि हम पहले कृत युग में चार पद थे, यानी हमारे चार पांव थे जिसके माध्यम से हम धर्म पर आचरण करते हुए भगवत प्राप्ति करते थे, पर जो जो समय बीतता गया त्रेता युग में वह तीन पद हो गए, द्वापर युग में वह दो रह गए, और कलयुग में मात्र एक ही पद रह गया। और कहते हैं इस एक पद के माध्यम से भगवान को प्राप्त करना सबसे आसान हो गया है। अब भगवान को प्राप्त कैसे किया जाए इस भक्ति योग के माध्यम से, यही आज हमारा विषय है जिसका हम प्रतिपादन करेंगे। ऐसा मानते हैं कि जब व्यक्ति चार पांव के सहारे चलता है तो उसकी स्पीड, उसका चलने की जो गति है वह धीरी होती है। जब बच्चा छोटा होता है, भगवान बहुत सुंदर उदाहरण देते हैं कि जब कोई बच्चा छोटा होता है तो वह चार पांव पर चलता है, यानी घुटनों के बल और अपने हाथ के बल, और जो ही बच्चा एक साल का हो जाता है, थोड़ा बड़ा होता है, वह अपने दो पांव के बल पर चलने लगता है, पर वह दो पांव पर बैलेंस नहीं कर पाता, तो वह बैलेंस करने के लिए दीवार का सहारा ले लेता है या माँ की उंगली पकड़ लेता है। तो वह हो गए तीन पद उसके, कि दो खुद के पांव और एक माँ की उंगली का सहारा या दीवार का सहारा। फिर जैसे जैसे बच्चा बड़ा हो जाता है, वह एक नवयुवक बन जाता है, वह मान लीजिए 7 या 8 वर्ष का बन जाता है, यह बालक अब अपने दोनों पांव पर बहुत आराम से चल सकता है। लेकिन जब बच्चा दौड़ना चाहता है तो आप देखिए कि जब आप दौड़ते हैं तो आप दोनों पांव पर एक साथ उपयोग नहीं करते, आप एक पांव पर एक समय करते हैं, आपका एक पांव हमेशा हवा में रहता है। पर जब आप दौड़ते हैं तो आपकी स्पीड बढ़ जाती है और आप अपने गंतव्य पर, अपने लक्ष्य पर जल्दी पहुंच जाते हैं। तो बाबा कहते हैं यह कलयुग वह युग है जो भगवत प्राप्ति का सबसे सरल उपाय है। वो कहते हैं धन्य हो आप लोग जिन लोगों ने इस कलयुग में जन्म लिया, क्योंकि इस कलयुग में भगवान को प्राप्त करने का सबसे सरल उपाय है, और वह है भक्ति योगा। और इस भक्ति योग में कौन कौन सी ऐसी चीजें हैं जिनका हमें ध्यान रखना चाहिए, तो आइए हम आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि इस भक्ति योग में हमें क्या करना पड़ेगा ताकि हम भगवान को सही रूप से प्राप्त कर पाए।
ऐसा माना गया है कि हर व्यक्ति जिसका जन्म इस पृथ्वी पर हुआ है वह किसी ना किसी से प्रेम करता है। हम अपने माता पिता से प्रेम करते हैं, अपने भाई बहनों से प्रेम करते हैं, अपने मित्रों से प्रेम करते हैं, अपने गुरुजनों से प्रेम करते हैं, अपने से जो बड़े हैं उनका आदर करते हैं, प्रेम करते हैं, अपने देश से प्रेम करते हैं। और कुछ एक लोग ऐसे भी होते हैं, बड़े मटीरियलिस्टिक होते हैं, मटीरियल माइंडेड होते हैं, तो वो अपने धन संपदा प्रॉपर्टी सोना गोल्ड ज्वेलरी इन सब चीजों से प्रेम करते हैं। तो हर व्यक्ति किसी ना किसी तरह से किसी ना किसी चीज को प्रेम करता है। तो हम पहले ये समझे कि प्रेम किस तरह का होता है, तभी तो हम भक्ति तक पहुंच पाएंगे। तो जो सबसे पहला होता है कि जब आप अपने दोस्तों से प्रेम करते हैं तो उसको आप बोलते हैं दोस्ती। जब आप अपने मित्रों से प्रेम करते हैं तो आप उसको दोस्ती का नाम देते हैं, ठीक है। जब आप मान लीजिए जो आपके बड़े हैं आप उनका आदर करते हैं, जो भी आपके घर में बड़े हैं, आपके गुरुजन हैं, आपके दादा दादी हैं, नाना नानी हैं, आपके बड़े रिश्तेदार हैं और भी जितने लोग हैं, तो हम उसको बोलते हैं आदर, यानी कि रिस्पेक्ट, हम उनको रिस्पेक्ट देते हैं। तो उस प्रेम का नाम हो जाता है आदर। जैसे कि आप अपने दोस्त को प्रेम करते हैं और उस प्रेम को आप दोस्ती का नाम देते हैं, उसी तरह जितने भी आपके बड़े लोग हैं आप उस रिस्पेक्ट को आदर का नाम देते हैं, उस प्रेम को आदर का नाम देते हैं। एक बहुत अमूल्य प्रेम है और वह है माता के प्रति प्रेम। हर बच्चा अपनी माँ को बहुत प्रेम करता है, अत्यधिक प्रेम करता है। और इस प्रेम का मतलब होता है, हम अगर उसको सही मायने में समझे तो उसको बोल सकते हैं वह है स्नेह। जो बच्चा एक माँ के प्रति अपनी भावनाएं रखता है, अफेक्शन यानी कि स्नेह होता है वो। अब हम थोड़े से बड़े होते हैं तो हम देखते हैं कि हमारे आसपास कुछ गरीब लोग हैं, कुछ ऐसे भी लोग हैं जिनको की कोई सहायता की जरूरत होती है, तो जब हम उनको देखते हैं तो उनके प्रति हमारे दिल में प्रेम उमड़ता है। तो उस प्रेम को हम कहते हैं दया का भाव, सिंपथी बोलते हैं। जब हमारे दिल में किसी गरीब को किसी नीडी व्यक्ति को देख करके प्रेम का भाव आए, दया का भाव आए, तो वह भी एक प्रेम की ब्रांच है, वह भी एक प्रेम की शाखा है। अब कई बार यह होता है कि हमारे दिल में हमारे हृदय में हमारे देश के प्रति प्रेम जो होता है वह उमड़ता है। जैसे इस समय हम एक कोरोना के युग में चल रहे हैं और हम सबको बहुत चिंता है हमारे देश की कि यह देश इस विपदा से इस तकलीफ से कैसे उमड़ पाएगा। तो जो व्यक्ति अपने देश से प्रेम करता है तो उस प्रेम का नाम हम बोलते हैं देश प्रेम, पेट्रियोटिज्म। जो देश प्रेम की भावना होती है यह भी एक बहुत ही उच्च कोटि का प्रेम होता है, वह भी एक अच्छा प्रेम होता है। अब हम आ जाएं जो हमारे रन ऑफ द मिल लोग हैं, जो अधिकांश लोग हैं जिनका प्रेम अपने धन संपदा प्रॉपर्टी कार बंगलो गोल्ड इन सब चीजों से होता है, तो हम उनको क्या बोलते हैं, हम उनको बोलते हैं पजेसिवनेस, यानी कि वह व्यक्ति जिसको अपनी धन से और इन सब चीजों से प्रेम हो। और अंत में आते हैं भगवान, कि जब हमारे हृदय में भगवान के प्रति प्रेम उत्पन्न होता है तो हम उसको क्या कहते हैं, हम उसको भक्ति बोलते हैं, हम उसको डिवोशन कहते हैं। यह भगवान का प्रेम जो है यह बाकी सब प्रेम की तरह एकदम उत्पन्न नहीं होता। इस प्रेम को पाने के लिए, इस प्रेम को हृदय में विकसित करने के लिए एक तरीका करना पड़ता है। जब वह तरीका आपके हृदय में आ जाए, आपके जीवन में आ जाए, तभी आप यह भगवान के प्रति प्रेम जो है वह आप अपने हृदय में उत्पन्न कर सकते हैं। मुझे याद है मैं एक बार गॉस्पेल ऑफ श्री रामकृष्ण परमहंस पढ़ रहा था तो उसमें एक बहुत सुंदर घटना थी। उसमें रामकृष्ण परमहंस स्वामी विवेकानंद और बाकी छात्रों से जो उनके साथ बैठे हैं उनसे पूछते हैं कि आपको कैसे पता चलेगा कि आपके हृदय में भगवान के प्रति प्रेम उत्पन्न हो गया है, आपको कैसे पता चलेगा। तो सब सोच में पड़ गए। अब आप सोचिए, जब मैं भगवान के कॉलेज में एक छात्र था तो भगवान ने अपने जीवन काल में हम लोगों को
रामकृष्ण परमहंस की जीवनी पर एक ड्रामा करने का मौका दिया था और उस ड्रामे में मुझे रामकृष्ण परमहंस करने का अति सौभाग्य प्राप्त हुआ था। तो जब हम लोग एक बार बाबा के साथ ड्रामा की प्रैक्टिस कर रहे थे तो यही ठीक यही प्रश्न बाबा ने हम सब छात्रों से पूछा कि तुम्हें कैसे पता चलेगा कि तुम्हारे हृदय में भगवान के प्रति भक्ति भाव उत्पन्न हो गया है। हम सब लोग अलग अलग अपनी मंद बुद्धि के हिसाब से कुछ ना कुछ स्वामी को बता रहे थे कि स्वामी ऐसे हो गया वैसा हो गया और स्वामी हर बात का उत्तर ना में बोल रहे थे, नेति नेति। भगवान कह रहे थे नहीं यह उत्तर नहीं है यह उत्तर नहीं है और हम सब लोग चिंता में पड़ गए कि भाई आखिर कैसे पता चलेगा कि भगवान की भक्ति हमारे हृदय में आ चुकी है। अब स्वामी ने उसका बहुत सुंदर उत्तर दिया और स्वामी ने कहा कि जब भी तुम मेरी कथा सुनो, भगवान की कथा सुनो, और वो कथा सुन करके जब तुम्हारे हृदय में तुम्हारी आंखों में प्रेम आश्रु बहने लगे, जब तुम्हारी आंखों से प्रेम के आंसू बहने लगे, तो आप समझ लो कि आपके हृदय में भगवान के प्रति भक्ति भाव पैदा हो गया है। कई बार होता है कि हम कोई रामायण का प्रसंग सुनते हैं, हम कोई महाभारत का प्रसंग सुनते हैं, हम कोई श्री भागवत का प्रसंग सुनते हैं, और कुछ ना हो हम क्योंकि सत्य साई बाबा के भक्त हैं तो जब हम बाबा के जीवन काल की कोई घटना सुनते हैं तो अनायास हमारी आंखों में प्रेम के आंसू आ जाते हैं। यह प्रेम के आंसू यह इंगित करते हैं कि आपके हृदय में भक्ति के बीज पड़ चुके हैं और आपके हृदय में आप उस मार्ग पर चल पड़ चुके हो जिस पे भगवान हमको ले जाना चाहते हैं इस कलयुग में। अब हम प्रश्न यह उठता है कि अपने हृदय में भक्ति भाव किस तरह उत्पन्न करें, तो स्वामी ने एक बहुत सुंदर तरीका बताया है। भगवान ने कहा है, हमारे वेदों में शास्त्रों में भी कहा गया है कि जो भक्ति मार्ग पर चलते हैं उनके लिए बहुत सुंदर मार्ग है। वैसे कहते हैं कि तीन मार्ग होते हैं, भक्ति मार्ग, कर्म मार्ग और ज्ञान मार्ग। उनमें से कहते हैं कि जो कर्म मार्ग होता है वह एक पैसेंजर ट्रेन की तरह होता है, बहुत धीरे धीरे रुक रुक करके हर जगह हर स्टेशन पर रुक करके पैसेंजर उतरते हैं चढ़ते हैं बैठते हैं तब जाकर के तो आप अपने गंतव्य पर थोड़े अधिक समय लेते हैं। जो भक्ति मार्ग होता है वह एक्सप्रेस ट्रेन की तरह होता है कि आप बैठिए उस ट्रेन में और आप जल्दी जल्दी स्टेशन छोड़ करके केवल कुछ महत्वपूर्ण स्टेशन पर रुकती है गाड़ी आपकी और आप जल्दी पहुंचते हैं। और ज्ञान मार्ग जो होता है वह बाबा कहते हैं वह एक एरोप्लेन में बैठने की तरह होता है कि आप बैठिए और केवल कुछ घंटे में ही आप पहुंच जाते हैं। और स्वामी एक बहुत सुंदर उदाहरण देते हैं, बोले आज से तकरीबन मान लीजिए अगर 500 वर्ष पूर्व आप बैंगलोर में रह रहे थे और आपको अगर बैंगलोर से काशी जाना हो, बनारस जाना हो, वाराणसी जाना हो तो आपको जाने में 3 महीने लगते थे क्योंकि आप पदमार्ग से चलते थे, आप पैदल चलते थे। जब आप पैदल पहुंचते थे तो आप पैदल पहुंच करके 3 माह के बाद में जब वहां काशी विश्वनाथ में दर्शन करते थे भगवान शिव के तो आपको आनंद की अनुभूति होती थी। समय बदला, आज से अगर 20-25 साल पहले अगर आपको मान लीजिए बैंगलोर से बनारस जाना हो काशी विश्वनाथ जी के दर्शन करने के लिए तो आप ट्रेन में बैठिए और आप केवल 2 या 3 दिन के अंदर बैंगलोर से सीधे बनारस पहुंच सकते हैं। अब आज का युग आ गया, अब इस आज के युग में आप प्लेन में बैठिए और बैंगलोर से वाराणसी मात्र 2 से 3 घंटे के बीच में आप वहां पहुंच सकते हैं अपने गंतव्य तक। तो कहने का तात्पर्य भगवान का यह है कि पहुंचने के साधन बदले हैं हर युग के हिसाब से, पर जो आपका लक्ष्य है आपका एम है वह तो बनारस में काशी विश्वनाथ के दर्शन करना ही रहा है। पहले आप पैदल यात्रा करके पहुंचते थे, फिर आप ट्रेन के माध्यम से पहुंचने लगे और अब आप हवाई जहाज के माध्यम से सीधे काशी विश्वनाथ के दर्शन कर सकते हैं। तो उसी तरह हर युग में भगवत प्राप्ति का साधन जो बताया गया जैसे मैंने आपको बताया, तो उसी तरह इस युग में भक्ति मार्ग वह मार्ग है जिसके माध्यम से आप सीधे भगवान की तरफ पहुंच सकते हैं दर्शन करने के लिए। अब बाबा बोलते हैं कि अगर आपको भगवत प्राप्ति करनी है तो उसको उनको प्राप्त करने के लिए
आपको 9 विधियों की जानकारी होना अति आवश्यक है, और वह है नवविधा भक्ति। बाबा जो कहते हैं वह है नवविधा भक्ति। उस नवविधा भक्ति के अंदर बाबा ने हमको बताया है कि वह 9 भक्ति के तरीके कौन से होते हैं जिनके माध्यम से हम यह जान पाए कि भगवान को किस तरह से प्राप्त किया जाए। तो आइए हम यह जानकारी प्राप्त करते हैं कि वह कौन सी नवधा भक्ति है, वह कौन सी 9 भक्तियों के प्रकार हैं जो हम सब जो हैं अगर उसको फॉलो करें तो उसको फॉलो करने से हमारे हृदय में भक्ति का संचार होगा और हम भक्ति योग के मार्ग पर चल पड़ेंगे और हम जल्द से जल्द भगवान के चरणों तक पहुंच पाएंगे। मुझे शिरडी साईं बाबा की जीवनी में से एक घटना याद आ रही है कि जब शिरडी साईं बाबा जिस मस्जिद में विराजते थे, जिस मस्जिद में रहते थे, उन्होंने उस मस्जिद का नाम दिया था द्वारका माई। आप सोचिए, एक शिरडी बाबा ही ऐसे हैं जो मस्जिद को द्वारका माई का नाम दे सकते हैं। और इस द्वारका माई में शिरडी बाबा की सेवा करने के लिए लक्ष्मी अम्मा थी, जिसको बाबा बायजा मां बोलते थे। यह बायजा मां जो लक्ष्मी मां थी, वह बाबा की निरंतर सेवा करती रहती थी और वह निरंतर सेवा करती थी। बाबा का खाना पीना रहना, उनके वस्त्र निकाल करके रखना, उनको धोना, वह जितनी जो एक मां अपने बेटे के लिए सेवा कर सकती है, वह उस भावना से बाबा की सेवा करती थी। और अक्सर ऐसा देखा गया था कि जब बाबा उस मस्जिद में बैठते थे तो उनके पास 9 चांदी के सिक्के थे। वह 9 सिक्कों में से हर सिक्का अपने टांग पर रख करके, अपनी जांग पर रख करके उसको चमकाते रहते थे। और अक्सर लोग बाबा से पूछते थे कि बाबा, ये 9 सिक्के आप क्यों चमका रहे हो? ये सिर्फ 9 ही सिक्के हैं चांदी के। वो उस ब्रिटिश काल में चांदी के सिक्के चलते थे, तो बाबा उन 9 चांदी के सिक्कों को चमकाते रहते थे। तो एक दिन बाबा ने कहा भक्तों से कि तुम मुझसे पूछते रहते हो कि मैं यह कौन से सिक्के चमका रहा हूं, तो मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि यह नवधा भक्ति है। यह नवधा भक्ति के सिक्कों को मैं चमका रहा हूं ताकि आसपास जितने भी मेरे तुम सब लोग हो, तुम्हारे हृदय में भक्ति भाव जागृत हो जाए। और जब बाबा 1918 में अपना शरीर त्यागने वाले होते हैं दशहरे के पर्व पर, तो वह लक्ष्मी अम्मा को, बायजा माँ को अपने पास में बुलाते हैं और बुला करके यह 9 जो भक्ति के सिक्के हैं, जो नवधा भक्ति है, जो कि एक भगवान जिसको कि अपनी पांव पर रख करके हमेशा चमकाते थे, वह 9 सिक्के भगवान बायजा माँ के हाथ में धर देते हैं और बायजा माँ को देते हैं और कहते हैं, माँ मैं अब जाने वाला हूं, यह नवधा भक्ति मैं तुमको दे करके जा रहा हूं। तो सोचिए कितनी किस्मत वाली थी लक्ष्मी अम्मा कि जिसने जीवन भर बाईजा माँ ने भगवान शिरडी बाबा की सेवा करी और जाते जाते भगवान नवधा भक्ति के रूप में उसको 9 सिक्के उसके हाथ में रख गए। तो आइए हम जानते हैं कि यह नवधा भक्ति कौन सी भक्ति है और इसको किस तरह से प्राप्त किया जाए। अब प्रश्न उठता है, भगवान है कहाँ? तो कहते हैं भगवान तो कण कण में व्याप्त है। वह आकाश में है, वह धरती पर है, वह जल में है, वह अग्नि में है, वह वायु में है, वह हर कण कण में है। उसी तरह अगर हम देखेंगे तो भगवान हमारे आसपास सब जगह है। तो आइए हम उस नवधा भक्ति को प्राप्त करने के साधन प्राप्त करते हैं। उसमें से पहला भक्ति का जो चरण है वह है श्रवणम। श्रवणम यानी कानों के माध्यम से भगवान की कथा को सुनना, टू लिसन टू द ग्लोरी ऑफ गॉड, वो पहला कार्य है। हम देखें कि ये पहली भक्ति की विधा में हमारे मन में भगवान को जानने की इच्छा कब प्राप्त होती है? जब हम भगवान के बारे में कुछ सुनते हैं। अगर हम भगवान श्री सत्य साई बाबा को लें, पर कोई भी व्यक्ति जब सत्य साई बाबा के जीवन से जुड़ी कोई घटना सुनाता है तो हम हर चीज छोड़ करके वी आर ऑल इयर्स, हम बिल्कुल भगवान के समीप, हम उस व्यक्ति के समीप बैठ जाते हैं और बहुत ध्यान से सुनते हैं कि वह व्यक्ति जो हमको बातें बता रहा है।
क्यों हम इतना ध्यान से सुनते हैं? क्योंकि कानों के माध्यम से जो भगवान की कथा हम सुनते हैं तो हमारे हृदय में भक्ति का संचार होता है। और यह भगवान की कथा जो है, यह हम जब सेक्रेट टेक्स्ट है हमारे, जो चाहे वह भागवतम हो, चाहे वह रामायण हो, चाहे वह महाभारत हो, चाहे वह गीता हो, चाहे वह वेद और उपनिषद हो, आप कोई भी सेक्रेट टेक्स्ट को जब आप उसका वाचन करेंगे या आप उसको सुनेंगे तो भगवान ऐसा बोलते हैं कि श्रवणम जो है वह केवल सुनने मात्र से आपके हृदय के अंदर भक्ति का संचार हो जाता है। तो कितना सुंदर तरीका दिया है भगवान ने हमारे हृदय में भक्ति को उत्पन्न करने का। आपको कुछ भी नहीं करना, आपको सिर्फ बैठ जाना है, आपको अपना ध्यान केंद्रित करना है और श्रवणम के माध्यम से इस अपने कानों के माध्यम से भगवान की कथा का रसपान करना है और उस कथा को सुनना है और सुन करके अपने हृदय में भक्ति का संचार करना है। तो हम समझ गए कि पहला तरीका कितना सुंदर है कि केवल भगवान की कथा सुनो और कथा सुन करके आनंदित हो और आनंदित होकर के अपने हृदय में भक्ति का संचार करो। मैंने अपने जीवन में ऐसे कई लोगों को देखा है कि जो भगवान की कथा चल रही होती है तो उनकी आंखों से अश्रुधारा बह रही होती है, उनकी आंखों से प्रेम के आंसू बह रहे होते हैं। ऐसे कई लोग होते हैं कि भगवान की कथा सुनते सुनते, और कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो भगवान की कथा सुनाते सुनाते खुद भी रो पड़ते हैं, क्योंकि उनके हृदय में उस समय भक्ति का संचार हो रहा होता है जब आप बोल रहे हैं। जैसे इस समय अगर आप मुझसे बोले कि अगर हम भगवान की कथा सुनाएं तो उसका सबसे पहला फायदा किसको होगा? सुनने वालों को नहीं होगा, वह होगा सबसे पहले जो भगवान की कथा कर रहा है, क्योंकि जब वो भगवान की कथा कर रहा है तो सबसे पहले सुनने वाला भी यही व्यक्ति है, क्योंकि वह अपने विचारों के अंदर, अपने हृदय के अंदर भगवान की कथा को संचित करके वह ज्ञान लोगों में बांट रहा है। तो श्रवणम वह भक्ति है कि जब अपने कानों के माध्यम से जब भी भगवान की कथा सुने तो उसमें आनंद जो मिलता है, उस आनंद के माध्यम से भक्ति का संचार हमारे हृदय में होता है। अब दूसरा तरीका है, वह है कीर्तनम, यानी भगवान के नाम का गुणगान करना। ऐसा माना गया है कि कलयुग में भगवान को प्राप्त करने का सबसे सरल उपाय, जैसा भगवान बाबा ने हमको बताया है, वह है नाम स्मरण। आप निरंतर भगवान का नाम लेते जाइए, आप उनका नाम लेते जाइए और भगवान का जो भी नाम आपको पसंद आए आप उसको पदों में लीजिए, आप उसको चैंट करिए, आप उसको गाइए, आप उसको जैसे भी करें। तो कीर्तनम जो है, अब आप देखिए कि कितना सुंदर तरीका भगवान ने हम लोगों के लिए डेवलप कर दिया है साधना के लिए, कि जब भी हम बैठते हैं भजन में तो हम भगवान का कीर्तन कर रहे हैं। और इससे पहले जो कीर्तन के मार्ग से अपने हृदय में और लोगों के हृदय में भक्ति का संचार कर चुके हैं, अगर कोई मुझसे एग्जाम्पल पूछे तो वह मीराबाई हैं, वह संत सूरदास हैं, वह तुकाराम हैं, वह नरसिंह मेहता हैं, संत ज्ञानेश्वर हैं, जिन्होंने अपनी वाणी के माध्यम से इन्होंने कीर्तन किया और उस कीर्तन के माध्यम से उनके भी हृदय में भक्ति का संचार हुआ और सुनने वाले की भी हृदय में भक्ति का संचार हुआ। हम लोग अक्सर भजन करते हैं तो वो भजन अब हमें समझ में आने लगा कि हमें क्यों करना है, क्योंकि जब हम भजन करेंगे तो हमारे हृदय में भक्ति का भाव डेवलप होगा और जब भक्ति का भाव डेवलप होता है तो प्रभु आपके हृदय में आप क्या चाह रहे हैं वह आपको बिल्कुल सब कुछ साक्षात दे देते हैं। मैं आपको एक छोटी सी कहानी बताना चाहूंगा, एक असली में वाकई में घटित घटना जो वहां पुट्टपर्ती में हुई थी, आपको सुनाना चाहूंगा, जो कि कीर्तनम से जुड़ी हुई है। आप सबको यह ज्ञात है कि जब हम सब लोग स्टूडेंट्स थे वहां तो हम लोगों को भगवान के समक्ष कई बार भजन गाने का मौका मिलता था और जो भजन गाने वाले थे उनमें से भी कुछ ऐसे विलक्षण प्रतिभा के भजन गायक थे कि जब वो भजन गाते थे तो स्वामी अगर दर्शन दे रहे हो तो वह दर्शन छोड़ करके सीधे भजन हॉल में खींचे चले आते थे। यह मैं आपसे बात 1989 और 80 की दशक की कर रहा हूं, 1980 की दशक की, कि उन दिनों में जिस तरह आप देखते हैं कि आज तो हॉल के बाहर भजन होता है और पहले भजन हॉल के अंदर ही भजन होते थे,
और सब लोग भजन हॉल में बैठते थे और स्वामी का जो आसन था स्वामी उस पर आकर के विराजमान होते थे। और अक्सर स्वामी जो है कई बार हम छात्रों को बोलते थे तुम राम का भजन गाओ, वहीं बैठे बैठे इशारा करते थे राम का भजन, कभी बोलते थे देवी भजन, कभी बोलते थे कृष्ण का भजन, कभी बोलते थे गुरु भजन, और कभी कभी सिर्फ बोलते थे अल्लाह। तो बस उससे समझ में आ जाना चाहिए कि आपको कौन सा भजन गाना है। तो हम में से एक हमारा एक मित्र था जो इतना अच्छा गाता था, उसकी आवाज इतनी अच्छी थी, उसका नाम कुमार था। वह जब भी भजन गाता था तो हम सब यह मानते थे कि स्वामी फुटपर्ती में जहां भी हो, अगर इंटरव्यू रूम में होते थे तो वह खींचे चले आते थे, अगर बाहर वह दर्शन दे रहे हो तो जल्दी जल्दी दर्शन समाप्त करके अंदर आ जाते थे, अगर किसी भक्त से बात कर रहे हैं तो वह जब भी भजन गाते थे तो हम ये देखते थे कि इस पर कितनी भगवान की कृपा है कि जब भी वह अपनी आवाज में गाना शुरू करता है तो भगवान खींचे चले आते हैं। तो अब एक दिन की बात है, शाम का वक्त था, हम छात्र लोगों को शाम को ही भजन में आने की अनुमति थी क्योंकि सुबह के वक्त कॉलेज चलता था। तो भगवान उस समय भजन हॉल में आकर के विराजमान हो चुके थे और वह माइक जो है उस समय कुमार के समक्ष रखा गया और कुमार ने अपनी आंखें बंद कर ली भजन से पहले और मनी मन भगवान का स्मरण करते हुए भगवान को निहारते हुए वह अपने भजन की तैयारी में लग गया। जैसे ही भजन समाप्त हुआ तो स्वामी ने उसकी ओर देखा और उसने शुरू किया भजन, साई पिता और माता साई। आप लोगों ने यह भजन सुना है, चलिए मैं दो लाइन इस भजन की गाता हूं ताकि हम उस कीर्तन के मूड में आ जाएं कि भगवान के समक्ष भजन कैसे गाया गया था। साई पिता और माता साई दीन दयाला दाता साई, दीन दयाला दाता साई, साई पिता और माता साई। अब यह भजन जब चल रहा था स्वामी झूम झूम के इस भजन का आनंद ले रहे थे, पर अचानक वह हो गया जो आज तक इस बच्चे के साथ कभी नहीं हुआ था। स्वामी न जाने जब ये भजन गा रहा था तो अचानक स्वामी बीच में रुके और उसको बहुत अजीब तरीके से देखने लगे और अचानक भजन के बीच में खड़े हो गए और बाहर निकल गए। अब जो भजन सिंगर हैं वे सब जानते हैं कि अक्सर स्वामी अगर भजन सिंगर को कुछ पाठ पढ़ाना चाह रहे हो या उसको दर्शाना चाह रहे हो कि मैं तुम्हारी साधना से, तुम्हारी भक्ति से प्रसन्न नहीं हूं या तुम्हारी गायकी से प्रसन्न नहीं हूं, तो अक्सर भगवान बीच में उठ करके बाहर चले जाते थे और भजन में वापस लौटते ही नहीं थे। और कई बार यह होता था कि भजन बीच में भगवान ताल देते थे तो बीच में भगवान ताल रोक देते थे तो भजन अपने आप रुक जाता था। पर आज पहली बार कुमार के साथ ऐसा हुआ कि वह भजन गा रहा था और अचानक स्वामी उठ करके चले गए, तो उसको हृदय में बहुत पीड़ा हुई कि मुझसे क्या गलती हो गई, क्या आज मैं भगवान की, क्या मैं भजन ठीक से नहीं गा रहा, भगवान उठ करके बाहर चले गए। अब उसके पूरा भजन जो था वह दोनों बार चला, पूरा भजन अच्छा सुंदर भजन था जैसे मैंने अभी आपके सामने गा करके बताया। अब यह भजन पूरा समाप्त हो गया पर भगवान वापस नहीं लौटे। इसके बाद दूसरे बालक का चांस आया, उस छात्र ने भी भजन गाया, उस समय तक भी स्वामी नहीं पहुंचे। जब उस दूसरे छात्र का भजन समाप्त तो होने को था तो स्वामी भजन हॉल में आए, आसन पर बैठे और आते ही जो ही भजन समाप्त हुआ स्वामी ने फुटस्टूल नीचे सरका दिया जो इस बात का उद्योतक था कि अब आरती का समय हो गया है, आप आइए और आरती करिए। इमीडिएटली वहां जो शास्त्री जी थे वो खड़े हुए, उन्होंने देखा कि स्वामी ने फुटस्टूल पांव का जो है फुटस्टूल नीचे खसका दिया और उसको आसन के नीचे कर दिया है, तो वह आए और स्वामी खड़े हो गए और उन्होंने स्वामी को आरती अर्पित करी और स्वामी ने बड़ी अजीब सी दृष्टि देखी कुमार की तरफ और कुमार की आंखों से आंसू बहे जा रहे थे, उसको समझ में नहीं आ रहा था कि मुझसे क्या गलती हो गई, और स्वामी उसको देख रहे थे, निहार रहे थे पर कुछ बोले नहीं और स्वामी उसको देख करके बाहर चले गए। अब जब बाहर चले गए स्वामी अंदर चले गए अपने कक्ष में, तो जब भजन समाप्त होते थे तो हम सब भजन सिंगर्स कुछ देर के लिए स्वामी के कक्ष के बाहर खड़े होते थे। उस समय ख्यालदास साहब वहां डोर ड्यूटी करते थे
तो अक्सर कई बार जब स्वामी का डिनर का पीरियड समाप्त होता था तो जो आश्रम के मैनेजर्स हैं, सेंट्रल ट्रस्ट के ट्रस्टीज हैं, वे जब बाहर निकलते थे तो कई बार थोड़ी देर में ख्यालदार साहब दरवाजा खोलते थे और इशारा करते थे, या हमारे स्टूडेंट्स जो वहां डोर ड्यूटी कर रहे हैं वह आकर के बाहर दरवाजा खोलते थे और कहते थे स्वामी ऊपर चले गए। तो सब यह इससे यह इंगित होता था कि अब स्वामी बाहर नहीं आएंगे। और कई बार हम लोगों को सरप्राइज देने के लिए भगवान खुद द्वार खोलते थे और द्वार खोल करके देखते थे कि कौन कौन मेरा इंतजार कर रहा है। और हार्डली उस समय 7 या 8 या 10 बच्चे खड़े होते थे जो भोजन पे न जाकर के 15-20 मिनट आधा घंटा वहां खड़े रहते थे कि काश स्वामी आए और दरवाजा खोले और हमें दर्शन दें। और कई बार महीने 2 महीने में ऐसा होता था कि स्वामी आते थे, और कई बार अगर आपकी किस्मत अच्छी है तो 2-4 दिनों में भी स्वामी खुद द्वार खोल करके दर्शन दे करके अपनी वह मोहक मुस्कान बिखेर करके वापस अंदर चले जाते थे। तो उस दिन सब छात्र खड़े रहे और कुमार भी खड़ा हुआ था, उसको कुछ समझ में नहीं आ रहा था क्या करें। थोड़ी देर में जवाब आया कि भगवान ऊपर चले गए हैं। तो कुमार बहुत निराश मूड से अपने घर की ओर बढ़ा। उसके माता पिता को, स्वामी कुमार को बहुत पसंद करते थे, और स्वामी ने उसके माता पिता जो कि बहुत बुजुर्ग उम्र के थे उनको ईस्ट प्रशांति में A1 कमरा दिया हुआ था। यानी ईस्ट प्रशांति का जो पहला कमरा है, जो गणेश गेट से आप घुसते हैं तो जो पहला कमरा है, वह कमरा स्वामी ने उनके माता पिता को दिया था। हम देखते थे कि उसके माता पिता काफी बुजुर्ग थे, उसकी माँ को चलने में तकलीफ होती थी, उसके पिता को अस्थमा था, और वे 70 वर्ष की उम्र के रहे होंगे, और कुमार जो अब जो ही वो वहां निकल रहा था तो अचानक कोई छात्र दौड़ते हुए आए और उन्होंने कुमार को बोला भाई जल्दी जाओ, तुम्हारी माँ जो थी वह बहुत सख्त रूप से बीमार हो गई और उसको अस्पताल ले जा रहे हैं और शायद उन्होंने प्राण त्याग दिए, ऐसा किसी ने उनको बोला। तो कुमार को काटो तो खून नहीं। वह दौड़ लगा करके अपने कमरे की ओर भागा तो वहां क्या देखा कि एक स्ट्रेचर पर 4 लोग उसकी माँ को ले जा रहे हैं, और उसकी माँ के चेहरे पर पूरी विभूति भरी हुई है, और उसके पिता के आंखों में से आंसू निकल रहे हैं, और पिता ने अपने बेटे को इशारा किया कि चलो तुम हॉस्पिटल आ जाना, मैं जा रहा हूं, पिता ने कहा। और वो जो वहां पर एम्बुलेंस आई हुई थी, उस एम्बुलेंस में बॉडी को रखा गया और साथ में उनके पिताजी बैठे, तो पिताजी ने कुमार को इशारा किया कि तुम भी आ जाओ। तो कुमार ने कहा कि पापा थोड़ी सी सर्दी हो जाएगी रात को, मैं आपका स्वेटर लेके आता हूं। और बहुत भारी मन से आंखों में आंसू बहते हुए उसने देखा कि उसकी मदर को स्ट्रेचर पे बिठा करके ले जाया गया है। वो घबरा गया, वो अंदर गया, उसने अपने लिए भी एक मफलर निकाला, पापा के लिए भी अपने मफलर और स्वेटर निकाला क्योंकि उनको अस्थमा था, और वह लेकर के पैदल ही जनरल अस्पताल की ओर चल पड़ा। जब जनरल अस्पताल की ओर चल पड़ा तो उसने देखा कि जहां डेड बॉडीज रखी जाती है वह वहां जाने लगा, तो अचानक उसके पिता ने उसको आवाज लगाई जो वहां गैलरी में बैठे हुए थे, अरे तुम वहां कहां जा रहे हो? तो उन्होंने कहा भाई बॉडी जहां रखी है मैं वहां जा रहा हूँ। तो बोले बॉडी रखी है? बोले हाँ। बोले हमारी माता जी नहीं रही ना? तो उसके पिता ने अपना माथा ठोका और बोला तुम्हें किसने कहा? बोले मुझे वहां किसी ने कहा कि हमारी माता के प्राण त्याग दिए और वह एम्बुलेंस में आप जो लेकर के गए स्ट्रेचर पे। तो बोले तुम बैठो मेरे साथ, मैं तुमको बताना चाहता हूँ क्या हुआ। बोले क्या हुआ पिताजी? बोले देखो तुम भी भजन हॉल में थे, मैं भी तुम्हारे पीछे भजन हॉल में बैठा हुआ था, पिताजी ने बोला। अब हमें नहीं मालूम कि क्या हो रहा है घर के अंदर। बोले शाम को जब दर्शन समाप्त हुए तो तुम्हारी माता को अपने हार्ट में, हृदय में बहुत जोर से पेन उठना शुरू हुआ। जब उनको दिल में बहुत जोर से तकलीफ होनी शुरू हुई तो उसने विचार किया कि आज मैं भजन में नहीं जाती और आज मैं यहाँ लेट जाती हूँ। तो वह अपने कमरे में जाकर के लेट गई और वह निरंतर भगवान को पुकारती रही। अचानक जब तुमने भजन शुरू किया साई पिता और माता साई, तो न जाने क्या हुआ, स्वामी अपने आसन से उठ खड़े हुए और स्वामी उठ करके पूरे भक्तों को चीरते हुए गेट से बाहर निकल करके ईस्ट प्रशांति A1 में आए और उन्होंने दरवाजे को धक्का दिया। अब चूंकि माँ घर में अकेली थी और बिस्तर पे लेटी हुई थी और वह आखिरी सांसें गिन रही थी, उसको हार्ट अटैक आ रहा था सिवियर और वह आखिरी सांसें गिन रही थी, और स्वामी ने गेट को धक्का दिया और गेट को दरवाजा जैसे ही धक्का दिया वह खुल गया और स्वामी अंदर आए। और स्वामी ने अंदर आया तो क्या देखा कि उनकी माँ जो है वह अपनी आखिरी सांसें गिन रही है, और माँ ने जो ही देखा कि बाबा आ गए हैं तो उसकी आंखों से आंसू गिरने लग गए, और उसने कहा बाबा आप कितनी कृपा कर रहे हैं कि आप आखिरी समय में मुझे दर्शन देने आ गए। अब बाबा ने उसको देखा और कहा अम्मा तुम देखो तुम्हारा बेटा क्या गा रहा है। वह गा रहा है
साई पिता और माता साई, दीन दयाला दाता साई। अरे अम्मा, वो इतने भाव से उस भजन को गा रहा है, तो अगर मैं उस बच्चे का माता और पिता हूं तो तुम्हारा भी तो माता और पिता हूं, तुम भी तो मुझे उसी भाव से उस भजन के दौरान बार बार साई राम कहकर के मेरे को पुकार रही थी, तो माँ मुझसे रहा नहीं गया, मैं खुद चला आया तुमको दर्शन देने, और अब मैं आ गया हूं तो मैं तुम्हें जाने नहीं दूंगा। और बाबा आए और बाबा ने एकदम अपने हाथ ऐसे हवा में लहराए, बाबा के हाथ में विभूति आ गई, बाबा ने माता के हृदय के ऊपर विभूति छिड़क दी, उनके माथे पर विभूति लगा दी, पूरा चेहरा विभूति बात से भर दिया, बिल्कुल जैसे बाबा विभूति बात देते थे ना, मानो विभूति से नहला दिया, तो बाबा ने पूरी विभूति लगा दी। फिर खुद गए बिस्तर के दूसरी तरफ, एक जग और पानी का ग्लास पड़ा था, बाबा ने जैसा कुमार करता अपनी माँ के साथ उनको सहारा दिया, सहारा देकर के बिठाया, बिठा करके अपने हाथों से पानी पिलाया, अपने हाथों से पानी पिला करके उनको धीमे से बिस्तर पे लिटा दिया और कहा अब तुम्हें कुछ नहीं होगा, जैसे ही भजन समाप्त होगा मैं बच्चों को भेजूंगा, वो तुमको आकर के अस्पताल ले जाएंगे। और बाबा ने इस बीच में वहां डॉक्टर को मैसेज भेज दिया, जब तक भजन समाप्त होता बाबा अंदर आए, बाबा ने आरती ली, कुमार को इस बारे में कुछ भी नहीं पता था कि क्या चल रहा है, उसको तो खबर लगी कि उसकी माँ को हार्ट अटैक आया है और शायद उनका स्वर्गवास हो गया है, और वह दौड़ता हुआ वहां गया और उसने जब देखा कि स्ट्रेचर पे माँ को ले जा रहे हैं, माँ की आंखें बंद है, तो वह समझा कि वाकई मेरी माँ चली गई। जब पिताजी ने बताया कि बेटा तुम कीर्तन कर रहे थे, तुम भगवान का नाम ले रहे थे, तुम गा रहे थे भगवान की कथा, तुम भगवान को याद कर रहे थे, और भगवान खुद हमारे कमरे में आए और उन्होंने विभूति लगाई माँ को, उनको अपने हाथों से पानी पिलाया, और वो अब इस समय अस्पताल में है और कमरे में है, मैं तुम्हारा ही इंतजार कर रहा था, आओ तुम कमरे में रुको। अब कुमार कहता है मेरे आंखों से आंसू नहीं रुक रहे थे, पहले वह दुख के आंसू थे, फिर वह आंसू प्रसन्नता के आंसू होने लग गए, ग्रैटिट्यूड के हो गए कि स्वामी आपने कितनी बड़ी कृपा करी, मैं तो मात्र एक कीर्तन गा रहा था आपके नाम का, और आपने इतनी बड़ी कृपा कर दी कि आपने मेरी माँ को जाकर के खुद बचाया, उनको विभूति लगाई, उनको पानी पिलाया, और उसके आंसू बहते रहे। पूरी रात कुमार अपनी माँ के साथ रहा, उसने अपने पिताजी को भेज दिया कि आप जाकर के रेस्ट करो, मैं रुकूंगा और मैं आराम करूंगा। जब सुबह 8 बजे जब उनके पिताजी आए, उन्होंने अपने बेटे को कहा कि तुम जाओ, तब जाकर के तुम स्नान आदि कर लो, शेव भी नहीं करी, और स्वामी का दर्शन करके आओ और स्वामी को धन्यवाद दे करके आना। अब कुमार बोलते हैं कि मैं जैसी सीढ़ियों से उतर रहा था तो अचानक क्या देखता हूँ कि जनरल अस्पताल में व्हाइट रंग की स्वामी की गाड़ी आकर के रुकी, और स्वामी गाड़ी में से उतरे, और मैं उस समय सीढ़ियों से नीचे उतर रहा था और स्वामी ऊपर चढ़ रहे थे, और स्वामी के साथ बिल्कुल आमना सामना हुआ, और स्वामी ने मेरे को देखा और कहा दुन्न पोतू, अरे मूर्ख क्या कर रहे थे तुम, और चलो ऊपर, मैं तुम्हारी माँ को देखने आया। और फिर स्वामी उसका हाथ पकड़ करके ले गए। अब कुमार बोलता है मुझे मन में लग रहा था कि मैंने शेव भी नहीं करी, मैं नहाया भी नहीं, और स्वामी मेरा हाथ पकड़ करके मेरे को ले गए और अपनी माँ के पास दिखे और कहा तुम चिंता मत करो, एक आध दिन आराम कर लो, उसके बाद तुम वापस मंदिर में आ जाना और मैं तुम्हारे दर्शन दूंगा। तो ऐसे हैं हमारे सत्य साईं बाबा, जो कहते हैं कि अगर आप उनका कीर्तन करो, आप अगर प्रभु का कीर्तन करो, तो आपको आपके हृदय में भक्ति का संचार होगा और आपको भगवत प्राप्ति निश्चित रूप से होगी। अब तीसरा जो नवविधा भक्ति का कदम है, आइए हम उस ओर चलते हैं, और वह है विष्णु स्मरणम या स्मरणम, यानी भगवत स्मरणम। आप हर वक्त भगवान का स्मरण करते रहें, Chanting his divine name always. अब क्या यह पॉसिबल है कि हम हर वक्त भगवान का स्मरण करते रहें? वो कहते हैं कि जो व्यक्ति सुबह शाम दिन रात स्मरण करता रहे तो भगवान उसके हृदय के अंदर भक्ति का संचार करते हैं। और भगवान ने खुद ने कहा है कि इस कलयुग में अगर आपको भगवान को प्राप्त करना है तो सबसे सरल तरीका है नाम स्मरण। अब नाम स्मरण दो तरीके से होता है, एक तो है जो कीर्तन के माध्यम से, जो हम भगवान का नाम जो भजन करते हैं जिसको कीर्तन बोलते हैं वह है, और दूसरा है नाम स्मरण से। तो आप अगर निरंतर भगवान का स्मरण करते रहें, भगवान की छवि को अपने मन में लाते रहें, तो आपको आपके हृदय में भक्ति का संचार होगा। मैं आपको एक लाइव एग्जाम्पल बताता हूं कि किस तरह जो नित्य स्मरण करता रहता है
जो भगवान को हर वक्त सोते जागते उठते बैठते उनका स्मरण करता रहता है, तो आपके जीवन में जो भी कष्ट आया हो वह कष्ट अपने आप चला जाएगा। मुझे एक घटना की याद आ रही है, बहुत पुरानी घटना है। एक अमेरिका की एक ऑथर है, लेडी है, अब वो शायद नहीं है हमारे बीच में, उनका नाम है फिलिस क्रिस्टल। यह लेडी जो है, इन्होंने बाबा के ऊपर बहुत सी किताबें लिखी हैं। उनकी जो पहली किताब थी, उस किताब में एक चैप्टर है, उसका नाम है शी, SHE, शी। और उसमें उन्होंने घटना का एक वर्णन किया है, उसी घटना का मैं आपको वर्णन करना चाहूंगा। पहली बार भगवान बाबा के दर्शन करने के लिए अमेरिका से पुट्टपर्ति आई, क्योंकि वो एक लेखिका थी तो उनको ऐसी उम्मीद थी कि भगवान उनको आते ही बुला लेंगे, बातचीत करेंगे। पर जैसा अक्सर होता है कि कई बार हम अपना अहंकार लेकर के आते हैं, तो भगवान उस अहंकार की ट्रीटमेंट के लिए आपको इमीडिएटली नहीं बुलाते हैं। तो उसने देखा कि उसको 3 दिन हो गए, 4 दिन हो गए, भगवान ने इमीडिएटली उसको नहीं बुलाया। अब उसने अचानक क्या देखा कि एक दिन जब वह अकोमोडेशन ऑफिस की तरफ जा रही थी पुट्टपर्ति में, तो क्या देखती है कि एक लेडी, मिडिल एज लेडी, वह एक टैक्सी से उतरी और वह अमेरिकन लेडी लग रही थी, उसके हाथ में पासपोर्ट भी था, वह कमरे के लिए खड़ी हुई थी। वो दोनों की नजरें मिली, उसने उसको साईराम बोला, उस लेडी ने भी साईराम बोला, और थोड़ी देर में उसने क्या देखा कि वह अकोमोडेशन ऑफिस में गई, उसको कमरा अलॉट हो गया, वह कमरे में गई और नहा धोकर के तैयार होकर के, यह दोपहर का सीन था, शाम को वह बाबा के दर्शन करने के लिए बैठ गई। और क्या देखती है कि जब शाम को बाबा दर्शन देने के लिए निकले, तो उन दिनों में स्वामी सबसे पहले लेडी साइड पर जाते थे, उस समय कुलवंत हॉल नहीं था, उस समय वहां सैंड थी और एक गोल चक्र बना हुआ था जिसके ऊपर सर्वधर्म स्तूप था, और स्वामी उस गोल चक्र के एक तरफ लेडीज बैठती थी और उसके दूसरी तरफ जेंट्स बैठते थे। तो स्वामी पहले लेडीज साइड की ओर गए और जाकर के वो कुछ लोगों को इंटरव्यू के लिए उठाया, और जो ही यह नई लेडी जो अमेरिका से आई थी, स्वामी की आंखें उससे चार हुई, तो स्वामी ने उसको इशारा किया और कहा यू गो इनसाइड। तो वह लेडी जो कि दोपहर में ही अमेरिका से पुट्टपर्ति पहुंची थी, उसके पहुंचते ही स्वामी ने उसको बोला तुम अंदर जाओ। अब जब वो लेखिका फिलिस क्रिस्टल ने यह देखा कि मैं इतने दिनों से यहां बैठी हूं पर बाबा ने तो मुझे नहीं बुलाया, न मुझसे बात करी, पर इस लेखिका को, लेखिका ने कहा कि ये लेडी जो अभी आई है इसको स्वामी ने एकदम बुला लिया। अब अंदर क्या हुआ उसे नहीं मालूम, वह इंटरव्यू रूम में आई और अगले ही दिन उसने अपना सामान पैक कर लिया और सुबह सुबह टैक्सी बुलाई और सुबह सुबह बैंगलोर के लिए उसने देखा कि वह टैक्सी में आई, बैठी और बैंगलोर निकल गई और बैंगलोर से अमेरिका वापस चली गई। अब वो कहती है कि बड़ा अजीब सा लगा कि कोई अमेरिका जितनी दूर से कोई आए और केवल एक रात पुट्टपर्ति में गुजारे, आप दोपहर में पहुंचे हैं, आप आए हैं, आपको इंटरव्यू मिला है और आपने रात वहां गुजारी और सुबह सुबह टैक्सी बुला करके आप बैंगलोर चले गए और बैंगलोर से वापस बॉम्बे निकल गए, तो बड़ा अजीब लगा। और शी सेड हो सकता है कोई चीज हो। अब एक साल के बाद उन दिनों वापस फिलिस क्रिस्टल वापस आई और उस समय भगवान ने उनसे बातचीत कर ली थी इस दौरान और उनको ब्लेस भी किया था कि तुम अपनी पहली किताब लिखो, द हैंड ऑफ गॉड। तो वो किताब लिखने के लिए तैयार हो गई और वह किताब को तैयारी कर रही थी और वह सोच रही थी कि मैं लिखूं, तो अचानक वह पुट्टपर्ति में जब आई तो क्या देखती है कि वह लेडी, वह मिडिल एज लेडी जिसको उसने एक साल पहले देखा था, वह भी वहां पर आई हुई है। तो उसके मन में लेखिका के रूप में जिज्ञासा जागी और वह इस समय वो एक दिन के लिए नहीं आई, उससे पूछा कि आप कब आए, तो उसने कहा मैं यहाँ कम से कम एक हफ्ते से आई हुई हूँ और मैं यहाँ रहूंगी जब तक बाबा मुझे आज्ञा देंगे। तो उसने पूछा कि भाई मैं आपसे, मैं एक लेखिका हूं, मैं एक लेख लिखना चाह रही हूं, तो मेरे मन में एक जिज्ञासा है और जिज्ञासा यह है कि पिछले साल मैं भी पहली बार बाबा के दर्शन करने आई थी, तब मैंने आपको यहाँ देखा था और उस समय मैंने देखा कि आप आई दोपहर में, आई केवल एक शाम यहाँ रही और अगले दिन वापस चली गई, तो आपको इंटरव्यू दिया था बाबा ने, तो क्या बाबा ने आपको जाने के लिए कहा था या आपका काम हो गया था तो आप चले गए थे? मुझे कुछ समझ में नहीं आया कि कोई व्यक्ति अमेरिका से केवल आधे दिन के लिए तो पुट्टपर्ति नहीं आ सकता। तो वह लेडी ने अपनी कथा सुनाई जो नाम स्मरण से या स्मरणम से जुड़ी हुई है, वह मैं आपको बताना चाहूंगा। तो उस लेडी ने फिलिस क्रिस्टल को बताया कि मुझे अमेरिका में ब्रेन ट्यूमर से आइडेंटिफाई किया गया, मेरे
ब्रेन में एक ट्यूमर पाया गया और डॉक्टर ने मुझे मात्र 2 महीने का समय दिया और कहा कि मैडम आपके पास केवल 2 महीने का समय है, यह लास्ट स्टेज में ब्रेन ट्यूमर है आपके ब्रेन में और आप बहुत अधिक समय इस पृथ्वी पर नहीं रहेंगी, तो जिन जिन लोगों को आपको मिलना है, अपने रिश्तेदारों को, अपने प्रेम करने वाले लोगों को, उन सबको आप मिल लीजिए। तो मुझे फौरन लगा कि मुझसे जो सबसे अधिक प्रेम मैं जिससे करती हूँ वह है भगवान बाबा। तो मैं बिना कुछ सोचे समझे मैंने अपना टिकट बुक कराया और मैं सीधे पुट्टपर्ति आ गई। और जो ही मैं पुट्टपर्ति आ गई और स्वामी के दर्शन के लिए मैं आई, तो मैं वहां दर्शनों के लिए पहुंची, तो जैसे ही पहुंची स्वामी ने मुझे फौरन इंटरव्यू के लिए उठा लिया और इंटरव्यू में उठा करके मुझे स्वामी अंदर ले गए। और जब मेरी स्वामी से प्राइवेट इंटरव्यू के दौरान बातचीत हुई तो स्वामी ने मुझसे पूछा क्या हुआ, तो मैंने कहा स्वामी को कि स्वामी डॉक्टर्स ने मुझे कहा है कि मुझे ब्रेन ट्यूमर हो गया है और मेरे पास बहुत कम समय है और अधिक समय मेरे पास में नहीं है। तो स्वामी ने कहा तुम चाहती हो कि तुम्हारा ब्रेन ट्यूमर ठीक हो जाए, तो उसने कहा हाँ स्वामी मैं चाहती हूँ। क्यों चाहती हूँ, कि स्वामी आप यहाँ हैं, मैं आपके दर्शन करना चाहती हूँ, मैं आपके साथ रहना चाहती हूँ, मैं आपकी सेवा करना चाहती हूँ, मैं आपका नाम स्मरण करना चाहती हूँ, मैं चाहती हूँ कि आप जब पृथ्वी पर हैं, भगवान इस पृथ्वी पर हैं, तो मैं आपसे पहले कैसे चले जाऊं। तो स्वामी उसकी बात सुनकर के बहुत प्रसन्न हुए और स्वामी ने कहा तुम एक काम करो, और इंग्लिश में कहा थिंक ऑफ मी एंड मी अलोन, सोते बैठते उठते जागते तुम केवल मेरा स्मरण करो, केवल मेरा ध्यान करो, हर बात पे भगवान को रखो, केवल मेरा स्मरण करते रहो, नाम स्मरण करते रहो, ओम श्री साई राम, ओम श्री साई राम, और हर वक्त जब तुम मेरा नाम लेती हो तो मेरी छवि अपनी आंखों के सामने लाने का प्रयास करना, और अब तुम मेरे पास 1 साल के बाद आना। तो लेडी ने कहा पर स्वामी मुझे तो डॉक्टर्स ने केवल 2 महीने का, तुम अब 1 साल के बाद मेरे पास आना। अब स्वामी ने बोल दिया। अब ये लेडी कहती है कि मैं अमेरिका वापस आई, डॉक्टर से मिली और डॉक्टर ने कहा कि मैडम अब आपके पास टाइम बहुत कम है, हार्डली 1.5 महीने के करीब रह गया है, तो अब आप जो करना चाहें कर लीजिए। तो कहती उस 1.5 महीने में मैंने उठते बैठते सोते जागते आई थॉट ऑफ नथिंग बट भगवान बाबा, I kept on doing the japam of Om Shri Sai Ram, Om Shri Sai Ram, और मैंने अपने सब कमरों में बाबा की तस्वीर लगा दी थी कि सोते वक्त भी बाबा की तस्वीर सामने रहे, किचन में भी बाबा रहे, सिटिंग रूम में भी बाबा रहे, हर जगह बाबा अपने साथ में रहे और मेरे मन में हर वक्त नाम स्मरण चलता रहे, मैं ओम श्री साई राम का जाप करती रहूं, बाबा का स्मरण करती रहूं, उनकी छवि अपनी आंखों के सामने करती रहूं। अब मैं वो जो 1.5 महीने का समय था वह भी निकल गया और भी समय निकल गया, क्योंकि स्वामी ने कहा था 1 साल के बाद आना। तो जब 1 साल पूरा हुआ तो मैं वापस उस डॉक्टर के पास में गई जो मुझे देख करके हैरान हो गया और उसने कहा कि मैडम आपके साथ तो कोई मिरेकल हुआ है, आप वापस अपने सारे टेस्ट कराइए। और जब टेस्ट कराए तो उस टेस्ट में निकला कि वह ब्रेन ट्यूमर मेल्ट हो चुका था, डिजॉल्व हो चुका था, गायब हो चुका था। और वो डॉक्टर कहता है कि साइंस का इस वस्तु के लिए कोई जवाब नहीं है कि किस तरह आपका ब्रेन का ट्यूमर अपने आप गायब हो गया 1 साल के अंदर, क्योंकि वह ब्रेन का ट्यूमर आपके ब्रेन को इतना प्रेस कर रहा था और इतना बड़ा हो गया था कि वह आपका जानलेवा ही हो चुका था और वह हो ही नहीं सकता कि किसी तरह गायब हो, बट दिस इज नथिंग शॉर्ट ऑफ अ मिरेकल, यह कोई एक चमत्कार से कम नहीं है, यह कैसे हुआ क्या हुआ मैं नहीं जानता, पर वह भक्त लेडी जो थी वह जानती थी और उसने अपने आंखों में आंसू भर करके यह कथा फिलिस क्रिस्टल को सुनाई, जिन्होंने अपनी किताब में वर्णन में उस किताब में उस चैप्टर का नाम ही रखा शी SHE, यानी कि वह लेडी जिसकी यह कथा थी। तो इस तरह होता है कि जब हम भगवान का नाम स्मरण करते रहें, वी कॉन्स्टेंटली टेक हिज नेम, जब भी हम भगवान का नाम लेते रहेंगे तो हमेशा हमारे न केवल हमारे हृदय में भक्ति का संचार तो होगा पर हमारे जीवन में जो भी तकलीफें आ रही हैं वह भगवान सब हटा लेंगे, क्योंकि भगवान ने खुद ने कहा है कि इस कलयुग में भगवान को प्राप्त करने का सबसे सरल साधन है और वह है नाम स्मरण और सेवा। यह 2 कार्य जो कर लेगा अपने जीवन में कि मुंह में राम और हाथ में काम, यह बाबा ने अपने हमको गुरु मंत्र दिए हैं, 2, मुंह में राम और हाथ में काम। तो आइए जो अगला है पाद सेवनम, वह हाथ में काम से प्रेरित है,
विष्णु स्मरणम मुंह में नाम और पाद सेवनम हाथ में काम। तो इस तरह से हमको समझ में आएगा कि किस तरह जब पाद सेवनम है वह क्या है। पाद सेवनम यानी सर्विस। अब सर्विस किसको दी जाए, अब इसको माना गया है कि भगवान को सेवा दी जाए। तो जब हम त्रेता युग में देखते हैं, जब भगवान श्री राम हुए थे, तो ये पाद सेवनम यानी सर्विस टू गॉड का जो सबसे बड़ा मौका मिला था वह भरत को मिला था। कि जब भरत ने राजगद्दी त्यागी और भगवान की चरण पादुकाएं उस गद्दी पर विराजमान रखी, और 14 वर्ष जब भगवान राम जंगल में रहे, वनवास में रहे, तो वह केवल भगवान के नाम से उसने अयोध्या का पद संभाला और उस सेवा में रहा। वह भी जमीन पर सोते थे, उन्होंने भी वही वस्त्र धारण कर लिए थे जो भगवान राम को थे। और भरत से भी बड़ा जो पाद सेवनम का मौका मिला था वह था श्री लक्ष्मण को, कि जिन्होंने न केवल राजपाट त्याग दिया, राजमहल त्याग दिया, उन्होंने अपनी पत्नी उर्मिला का भी त्याग किया और वे केवल अपने भैया और अपनी भाभी की सेवा करने के लिए। और ऐसा कहते हैं कि इन 14 वर्ष में श्री लक्ष्मण जी ने कभी अपनी आंखें बंद नहीं करी। वे 14 वर्ष तक जाग करके उठते बैठते सोते जागते पाद सेवनम प्रभु राम की सर्विस में लगे रहे, प्रभु राम की सेवा में लगे रहे। पर इस सेवा को अगर हम आज के परिप्रेक्ष्य में देखेंगे तो भगवान का ऐसा कहना है कि हमारे आसपास जो दीन लोग हैं, जो दुखी लोग हैं, उनमें भगवान का स्वरूप देखें और सर्विस करें। तो यहां बात आ जाती है मुंह में राम और हाथ में काम। तो जो भी व्यक्ति इस भावना से सेवा करेगा कि जब भी आप कोई सेवा का कार्य करें तो आपके हृदय में भक्ति का संचार होना चाहिए। भगवान कहते हैं आपको कैसे पता चलेगा कि जो सेवा आप कर रहे हो वो मेरे चरणों तक पहुंच गई। अब हर व्यक्ति अलग अलग रूप से सेवा करता है। जो भजन गायक है वह भजन गाना अच्छा गाता है तो आपके मन में भक्ति का संचार होता है, तो वह भी एक सेवा है। जो व्यक्ति नारायण सेवा करता है और नारायणों को भोजन कराता है वह भी सेवा है। जो हॉस्पिटल विजिट पे जाता है, हॉस्पिटल में गरीबों की सेवा करता है, वह भी सेवा है। तो आप जो भी सेवा कर रहे हैं, बाबा कहते हैं वह सेवा करने के उपरांत अगर आपके हृदय में भक्ति का संचार नहीं हुआ, अगर आपके हृदय में फील गुड फैक्टर नहीं आया, तो आप मान के चलना कि यह सर्विस, यह सेवा भगवान तक नहीं पहुंची है। जब आप कोई भी सेवा का कार्य करें, अगर करने के बाद आपके हृदय में प्रसन्नता होती है, आपको दिल से शांति मिलती है, आपको मन में लगता है कि आज भगवान ने मुझसे कितना बड़ा कार्य करा लिया, न कि अहंकार आए कि देखा आज मैंने इतने सारे लाख रुपए दिए हैं नारायण सेवा के लिए, तो जहां अहंकार आ गया तो वह भगवान का क्या कार्य। पर जहां आपके मन में यह भावना आ जाती है तो वह पाद सेवनम में बदल जाती है, यानी भगवान के पांव की सेवा, यानी भगवान के जो पाद है वह सेवा करना। हम लोग जब बाबा के कॉलेज में स्टूडेंट थे तो मैं यह मान करके अपने आप को बहुत ही भाग्यशाली मानता हूं कि यह नवविधा भक्ति हमें भगवान के चरणों में बैठ करके सीखने को मिली। अक्सर कई बार होता था कि स्वामी हम सबको इंटरव्यू में बुलाते थे, और जब इंटरव्यू में बुलाते थे तो हम लोग जो भगवान के बिल्कुल सबसे समक्ष बैठे होते थे, तो स्वामी चुपचाप एक बहुत मनमोहक मुस्कान अपने होंठों पर लिए अपने पाद जो है, अपने पांव जो है वो हमारी गोदी में धर देते थे, और धीरे से पांव अपने गोद में डाल दिए और फिर जोर से पांव दबाते थे और कहते थे करो करो, यानी कि तुम पाद सेवा करो भगवान की। तो आप सोचिए कितनी बड़ी किस्मत है इन छात्रों की, हम लोगों की, कि जब हम इंटरव्यू में जाते थे भगवान के पास बैठते थे और हमेशा होड़ लगी रहती थी कि कौन स्वामी के पास जाके बैठेगा। तो मुझको याद है कि जब एक बार मैं स्वामी से आंखें चुरा रहा था किसी कारण से, मेरे दिल में कुछ चोर था, किसी बात को मैं छुपा रहा था स्वामी से, तो जब स्वामी ने मुझे इंटरव्यू के लिए बुलाया तो मैं सबसे आखिरी में कुछ भक्तों के पीछे बैठा, वह भी छुप करके, कि स्वामी मुझको ना देखें। तो स्वामी उस दौरान मुझे, क्योंकि रामकृष्ण परमहंस का ड्रामा हुआ था तो मुझे रामकृष्ण के नाम से ही बुलाते हैं, तो स्वामी ने नजर घुमा करके देखा पूरे इंटरव्यू में, तो मैं कहीं दिखा नहीं उनको, तो उन्होंने कहा रामकृष्ण कहाँ है। तो धीमे से डरते डरते मैंने उस व्यक्ति के पीछे से अपनी गर्दन निकाली तो स्वामी बोले ऐ दोनों पोता इधर आके बैठो, और बिल्कुल अपने चरणों के समक्ष बैठा दिया। अब मैं डरा हुआ था मन ही मन कि मुझसे कुछ गलती हो रही है, मुझसे कुछ मन में कुछ गलतियां हो रही हैं, तो भगवान मुझे कहीं नाराज ना हो जाए,
और स्वामी ने मुझे इतना प्रेम दिया, मुझे अपने चरणों के समक्ष बैठाया और अपने चरण जो हैं वह मेरी गोद में धर दिए और इशारा किया करो। अब आप सोचिए, स्वामी प्रवचन दे रहे थे, उस दिन प्रवचन में मैंने कुछ नहीं सुना, मुझे ऐसे अलौकिक स्वर्गिक अनुभूति हो रही थी कि स्वामी के चरण मेरी गोद में है और मैं स्वामी की पाद सेवा कर रहा हूँ, स्वामी के चरण दबा रहा हूँ, और मुझे ऐसा अनुभव अपने जीवन में कभी नहीं हुआ। और वाकई ये भगवान की कृपा थी कि भगवान ने पाद सेवनम का तो आज वो पाद सेवनम जो भगवान ने अपने जीवन काल में हमको दी है, वह हमें भगवान का फॉर्म उन लोगों में देखना है जो दुखी है, जो गरीब हैं, जो तकलीफ में हैं, और हम उनकी तकलीफ महसूस करें, और जब तकलीफ महसूस करें तभी हमारी सेवा भगवान तक पहुंचेगी और हम सच्चे मन से तभी उनकी सेवा कर पाएंगे। अब अगला तरीका जो भगवान ने नवविधा भक्ति का बताया है वह है दास्यम, यानी आपके मन में भगवान के प्रति दासता का भाव रखना, जिसको बोलते हैं दास भक्ति। बहुत कम लोग होते हैं जो अपने आप को भगवान का दास मानते हैं। कई तरह की भक्ति होती है, जैसे रामकृष्ण परमहंस जब थे, जब वो उनके मन में भक्ति भाव आता था माँ को लेकर के, तो वह एक बच्चे की तरह, जिस तरह एक बच्चा अपनी माँ के लिए रोता है तो जमीन पर लौटते थे, एक बच्चा किस तरह माँ के लिए रोता है। जैसे मान लीजिए माँ बाहर जा रही है और बच्चे को साथ में नहीं लेके जाती तो बच्चा क्या करता है, वह फर्श पर वह जमीन पर लौट लगाने लगता है, लेट जाता है, जोर जोर से हाथ मारता है और माँ माँ पुकारता है, और माँ जब तक अंदर ना आ जाए उसकी गंगा यमुना उसकी आंखों से अश्रु बहते रहते हैं, और जो ही माँ अंदर आ जाती है उसको गोद में उठा लेती है, उसका मुख चूम लेती है, तो बच्चे के आंसू सारे गायब हो जाते हैं और वो माँ को गले लगा लेता है। तो रामकृष्ण परमहंस का ऐसे कहते हैं कि उनके मन में भी ऐसा भाव था कि वो अपने आप को बच्चा मान करके माँ के लिए रोते थे, और माँ वाकई अपने भक्त को प्रसन्न करने के लिए साक्षात रामकृष्ण परमहंस के सामने आती थी। फिर एक बार एक कथा यह भी कहती है कि उनके मन में माँ को भगवान राम के रूप में उन्होंने पूजना शुरू किया और अपने आप को हनुमान के रूप में पूजना शुरू किया, और जब वे अपने आप को हनुमान के रूप में पूजते थे तो ऐसा कहते हैं, ऐसा कहा गया है कि भगवान श्री रामकृष्ण परमहंस के जीवन में उनके हाव भाव भी हनुमान जी जैसे हो गए। जैसे कि कोई एक, अगर हम कहें कि वानर कैसे उठ के बैठता है, उछल करके बात करता है और किस दासता की भावना के साथ भगवान राम की पूजा करता है, वे उसी दास भक्ति के साथ माँ की पूजा करते थे। और ऐसा भी कहा गया है कि उनके मन में राधा भक्ति भी आई थी, जब वे भगवान को राधा भक्ति की तरह अपने आप को राधा मानते थे और भगवान माँ को जो माँ थी उनको कृष्ण मानते थे। तो इस तरह की फॉर्म्स ऑफ भक्ति रामकृष्ण परमहंस ने भी प्रैक्टिस किए थे। तो जब उन्होंने अपने आप को हनुमान माना तो उन्होंने दास भक्ति मानी। अब दास भक्ति में क्या होता है, भगवान कहते हैं दास भक्ति, यानी जिसको हम आज की भाषा में कहें तो भगवान का नौकर हो जाना। तो हम नौकर के साथ क्या करते हैं, नौकर को बोलते हैं बैठ जाओ तो नौकर बैठ जाता है, नौकर को बोलते हैं पानी लाओ तो पानी लाता है, नौकर को बोलते हैं लाओ खाना बनाओ तो नौकर खाना बनाता है, नौकर को बोलते हैं चलो झाड़ू लगाओ तो नौकर झाड़ू लगाता है। नौकर का कार्य है कि अपने मालिक का जो भी आदेश हो मालिक का जो भी आदेश हो उस आदेश की अवहेलना न करते हुए उस आदेश का पालन करें। दास भक्ति वही कहलाती है कि जहां एक भक्त अपने आप को दास मान लेता है और उस दास मान करके भगवान का जो भी आदेश है उसको पूर्ण करता है। और इसका सबसे सुंदर उदाहरण श्री हनुमान जी के अलावा और कोई नहीं हो सकता। इतने बलशाली थे, इतने ताकतवर थे, वे चाहते तो जिस दिन उन्होंने अशोक वाटिका ध्वस्त की उसी दिन वे चाहते तो सीता मैया को अपने कंधे पर बिठा करके वो रावण को संहार करके लेकर के आ सकते थे। और उनको मालूम था कि मैं तो दास हूं भगवान का, मेरे में शक्ति किस नाम की है, शक्ति ही तो भगवान के नाम की है, अगर ये भगवान के नाम की शक्ति ना हो तो मैं तो कुछ भी नहीं हूं। तो भगवान बोलते हैं कि वी आर ऑल जीरोज। हम अक्सर क्या समझते हैं अपने आप को, हम अपने आप को हीरो समझते हैं, पर भगवान कहते हैं कि आप लोग हीरो नहीं हो, आप सब लोग जीरो हो। जीरो की
अपने आप में कोई वैल्यू नहीं है, पर उस जीरो के आगे अगर एक भगवान का वन लग जाए तो आप सोचिए, अगर आपके 5 जीरो हैं और अगर आगे आपके 1 लग जाए तो आपकी कीमत 1 लाख हो जाती है। अगर 1 जीरो है उसके आगे 1 लग जाए तो 10 हो जाती है। 2 जीरो है उसके आगे 1 लग जाए तो 100 हो जाती है। 3 जीरो है उसके आगे अगर 1 लग जाए तो 1000 होती है। तो जितने भी जीरो आप में है उसके आगे अगर केवल 1 भगवान लग जाए तो आपकी वैल्यू इतनी बढ़ जाती है। तो आपकी ये जीरो जो है यह सिग्निफाई करते हैं कि आप में भावना में समर्पण कितना है, आप भगवान की कितनी बात मानना चाहते हैं। आप अगर अपने आप को भगवान का दास मानते हैं तो दास का केवल एक ही कार्य है और वह कार्य है भगवान का हुक्म पूरा करना। अब भगवान ने हमें छोटी छोटी चीजें दी हुई हैं, लव ऑल सर्व ऑल। अगर हम दास भक्ति के अनुरूप जो पांचवा नवविधा भक्ति का पद है तो उसके अनुरूप अगर चलें तो हमको भगवान की हर बात माननी चाहिए। लव ऑल सर्व ऑल यानी लव ऑल यानी सबसे प्रेम करना है। इसमें यह नहीं कहना कि भाई मेरी जिससे बनती नहीं मैं उससे प्रेम नहीं करूंगा या जिसको मैं पसंद नहीं करता मैं उसको प्रेम नहीं करूंगा। भगवान कह रहे हैं सबसे प्रेम करना है और सबकी सेवा करनी है। सो दिस इज व्हाट इज दास्य भक्ति, जिसको हनुमान जी ने अपने जीवन काल में हम सबको एक बहुत बड़े उदाहरण के रूप में दर्शाया। इसके बाद आता है वंदनम यानी सैल्यूटेशन, यानी भगवान की वंदना करना। जहां भगवान दिख गए उनकी वंदना कर ली, अपना सर झुका लिया। अक्सर हम देखते हैं, मैंने देखा है कई बार मेरे कुछ ऐसे मित्रगण हैं कि वो कार में भी जा रहे हो तो कहीं भी अगर भगवान का मंदिर दिखता है तो वो अपने हृदय पर हाथ धर लेते हैं या ऐसे नमस्कार कर देते हैं। तो वंदनम की भक्ति की, जहां भगवान की मूर्ति दिख जाए, जहां भगवान का रूप दिख जाए, जहां कोई दिख जाए भगवान, तो उसको वंदनम कर लिया, आपने हाथ जोड़ लिए, आपके मन में भक्ति आ गई, आपने भगवान का वंदन किया कि भगवान आपकी वजह से मैं हूं, आपकी वजह से मैं कृपा से मैं हूं, आपकी कृपा ना हो तो मेरा कुछ भी ना हो। और जैसा वो भजन है ना कि मेरा आपकी कृपा से सब काम हो रहा है, करते हो तुम कन्हैया मेरा नाम हो रहा है। यह भावना वही है जब वंदनम की, क्या भगवान की वंदना करते हैं, उनका गुणगान करते हैं और उनको बोलते हैं कि भगवान आपकी कृपा से ही मेरा सब काम हो रहा है। उसमें हम हर वस्तु में अपने आसपास जितने भी लाइफ सोर्सेस हैं उसमें भगवान को देखते हैं। सातवां फॉर्म ऑफ डिवोशन जो है भक्ति का पद है वह है अर्चनम यानी कि वर्शिप, जो रिचुअलिस्टिक वर्शिप होती है जिसके अंदर कि हम भगवान की पूजा अर्चना करते हैं, हम फूल रखते हैं, फलम तोयम पुष्पम हाँ जलम हम सब अर्पित करते हैं। तो भगवान अपने डिस्कोर्स में बोलते हैं कि जब तुम पूजा करते हो मेरी, जैसे कई बार आप नदी में जाते हैं और गंगा में गए और आपने आचमन लिया और सूर्य को अर्पित किया, तो वो क्या होता है जो गंगा में आपने लिया पानी अपने हाथ में और सूर्य को अर्पित किया तो गंगा का पानी गंगा में चला गया। तो स्वामी बोले क्या वो पानी तुमने बनाया है, वो पानी तो मैंने बनाया है और मेरा ही पानी मुझको दे रहे हो तो तुमने क्या दिया मुझको। फिर तुम पुष्प जो चढ़ाते हो पूजा में मेरे को, वो क्या पुष्प तुमने बनाए हैं, वह पुष्प भी मैंने बनाए हैं, मेरे ही बनाए हुए पुष्प मुझे ही चढ़ा रहे हो तो उसका क्या फायदा। फिर उसके बाद भगवान कहते हैं जो फल फ्रूट है जो फल होते हैं तुम वह जो पत्तियां हैं तोयम तुम वह जो मेरे को देते हो वह सब भी तो मैंने ही बनाई है, जब हर चीज मैंने बनाई है वही तुम मुझको देते हो तो उसका क्या फायदा। पूजा में अगर देना ही है तो अपने अहंकार को काट करके मुझे समर्पित कर दो, अपने जो अवगुण हैं उनको मेरी पूजा में दे दो तभी तुम्हारी पूजा सफल हो पाएगी। और उसके बाद जो है वह है साख्यम यानी कि भगवान को अपना सखा मानना। सखा मानना यानी कि भगवान ये भक्ति करें तो उस भक्ति के अंदर भगवान को अपना दोस्त मानना। अब इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल यह है कि भगवान को अपना दोस्त मानने का उदाहरण हमको महाभारत में मिलता है कि अर्जुन में वह सखा भक्ति का भाव था कि जब अर्जुन वहां थे वे भगवान को अपनी सखा के रूप में मानते थे और वो सखा के रूप में ही भगवान को देखते थे। यानी कि भगवान को अपना मित्र मानना, अपना दोस्त मानना, यह भी एक उच्च कोटि की भक्ति है कि जिसमें आप भगवान को अपना दोस्त माने। बहुत बिरले ही ऐसे व्यक्ति होते हैं जो भगवान को अपना दोस्त माने, उसमें से अर्जुन एक रहे हैं कि जिन्होंने
जिनको भगवान की कृपा से, और ये साक्ष्य भक्ति जो होती है जिसमें भगवान की दोस्ती रूप में होती है, यह भक्ति बहुत बिरले लोगों को मिलती है। हर व्यक्ति के नसीब में यह भक्ति नहीं आ पाती। यह भक्ति उस व्यक्ति को मिलती है जिसके ऊपर भगवान की विशेष कृपा हो, क्योंकि भगवान के प्रति सखा भक्ति का भाव रखने वाला भी बहुत उच्च कोटि का भक्त होता है, जो भगवान को अपना मित्र माने और मित्रवत रूप से व्यवहार करे। तो ऐसे प्रभु के लिए वाकई होता है। और आखिरी में जो आता है, जो नवविधा भक्ति का सूत्र है, वह है आत्मनिवेदनम, यानी सरेंडर टू गॉड। क्या भगवान को सरेंडर कैसे किया जाए? आत्मनिवेदनम यानी समर्पण, कि भगवान को समर्पण कैसे किया जाए। अब यह समर्पण की जो भावना है, यह एक बहुत ही जिसे कहें मिसअंडरस्टूड भावना है। हाउ डू यू सरेंडर टू गॉड, आप भगवान के प्रति समर्पण कैसे करें? जो समर्पण होता है वह होता है भगवान की इच्छा के प्रति समर्पित हो जाना। अब क्या हम आत्मनिवेदनम में, यानी सरेंडर में, क्या हमारा आत्मनिवेदन भगवान के प्रति कंप्लीट है? क्या हमारा सरेंडर भगवान के प्रति कंप्लीट है? यह आखिरी फॉर्म ऑफ भक्ति जो है वाकई बहुत जरूरी है। हम सब कहते हैं कि यस आई हैव सरेंडर टू गॉड, पर हम अपनी इच्छा के अनुरूप कार्य करते हैं, हम भगवान की इच्छा के अनुरूप कार्य नहीं करते। अब इसका एक एग्जाम्पल स्वामी बहुत सुंदर रूप से देते हैं कि किस तरह से आपका समर्पण कंप्लीट हो। एक मैं आपको छोटा सा एग्जाम्पल देता हूं कि एक नवयुवक होता है, उसकी आपको एक बात बताना चाहूंगा कि आपका सरेंडर भगवान के प्रति कैसे कंप्लीट हो। भगवान एक सुंदर, कई बार जब अपना प्रवचन दे रहे होते हैं तो उसमें बोलते हैं एक चिन्ह कथा, एक छोटी सी कथा स्वामी बोलते हैं। तो उस चिन्ह कथा में स्वामी कहते हैं कि आप भगवान के प्रति समर्पित कैसे रहें। तो एक भक्त की कथा सुनाते हैं कि एक बार एक भगवान राम का भक्त था, वह उसने अपने मंदिर में भगवान राम की स्थापना की हुई थी, मूर्ति लगाई हुई थी। वह रोज सुबह आकर के भगवान राम के चरणों में फूल रखता था, उनके पूजा करता था, ओम श्री राम, जय जय राम का जाप करता था, अगरबत्ती जलाता था, धूप जलाता था, उनको उनके गले में बहुत सुंदर फूलों का हार पहुंचाता पहनाता था। अब कई वर्ष हो गए, वो वर्ष निकल गए, कई वर्ष हो गए, पर भगवान राम के उसको दर्शन नहीं हुए। वह कई वर्षों तक भगवान राम की तपस्या करता रहा, पूजा करता रहा, अर्चना करता रहा। तो अब उसको समझ में नहीं आया कि मेरी भक्ति में क्या कमी है। तो उसका एक मित्र था, वो मित्र भी उसी की तरह था शायद, उसको बहुत समझ नहीं थी। तो उसने मित्र से कहा कि भाई मैं भगवान राम की इतने बरसों से तपस्या कर रहा हूँ, रोज ओम श्री राम जय जय राम इसका जाप कर रहा हूं, पर भगवान ने मुझे दर्शन नहीं दिए, तो क्या कारण हो सकता है? तो उस व्यक्ति ने सोच के बोला, अरे भाई भगवान राम को प्रसन्न करना कितना मुश्किल है, सीता मैया तक तो भगवान राम को प्रसन्न नहीं कर पाई, हाँ तो तुम क्या अपनी कुछ वर्षों की तपस्या से भगवान राम को प्रसन्न कर लोगे? अरे भाई कोई ऐसा भगवान चुनो जो जल्दी से प्रसन्न हो जाते हैं। तुम एक काम करो, तुम शिव भगवान की स्थापना कर लो। जब शिव भगवान की स्थापना कर लोगे अपने मंदिर में, तो वो तो भोले भंडारी बाबा हैं, शंकर भगवान है, उनकी स्तुति करो। शंकर भगवान के साथ भस्मासुर ने तपस्या करी थी और शंकर भगवान को प्रसन्न कर लिया था, और शंकर भगवान से उसने क्या वर मांगा कि प्रभु जिसके भी सिर पर मैं हाथ धरूं वो भस्म हो जाए। और उसको बाद में लगा कि मैं भगवान शिव के ही सिर पर हाथ धर देता हूं, तो भगवान शिव आगे आगे और भस्मासुर पीछे पीछे। तो ऐसे भोले भंडारी बाबा है हमारे शिव भगवान, तो तुम ऐसे भगवान की प्रार्थना करो जो जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं। आप उनके ऊपर जल चढ़ाओ, फल चढ़ाओ, फूल चढ़ाओ, तो जल्दी प्रसन्न होते हैं। अब भगवान राम तो बड़े बहुत उनका पाषाण हृदय है, उनको पिघलाना बहुत मुश्किल है, तो तुम भगवान शिव की अर्चना करो। तो उसको आइडिया जज गया, वो गया शंकर भगवान की एक मूर्ति ले आया, शिवलिंग की स्थापना करी अपने मंदिर में, और भगवान राम की जो मूर्ति है उसने उठा करके कोने में धर दी मंदिर में ही। अब उसने जब जल अर्पण करना शुरू किया और ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, यह जाप करना शुरू कर दिया। जब वह जाप करता रहा तो उसने क्या देखा कि जो अगरबत्ती वह जलाता है उसका धुआं सारा वो भगवान श्री राम की मूर्ति की ओर जा रहा है। तो उसने मन ही मन कहा कि भगवान ये तो आपकी आपस में जेलेसी हो गई, मैं पूजा तो भगवान शंकर की कर रहा हूं, अब आपको मेरे अगरबत्ती के धुएं की आदत हो गई है, तो आप सारा धुआं अपनी ओर खींच रहे हो और भगवान शंकर को और जो शिवलिंग है उस तरफ नहीं जाने दे रहे।
तो नहीं नहीं भगवान, अब मैं आपकी भक्ति नहीं कर रहा, अब आपने मेरी बात नहीं सुनी, आपने मुझे दर्शन नहीं दिए, तब तो मैं शंकर भगवान की स्तुति करूंगा। तो उसने क्या किया, भगवान राम को लिया और एक अलमारी थी मंदिर के अंदर, उस अलमारी में बंद कर दिया भगवान राम की मूर्ति को और उसपे ताला लगा दिया। उसने कहा आप देखता हूं कैसे मेरी अगरबत्ती का धुआं सूंघते हैं भगवान राम। और फिर उसने वही ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय का जाप किया। तो थोड़ी देर में क्या देखता है कि उस अगरबत्ती का धुआं जो है वो उस अलमारी के अंदर जा रहा है। तो कहता है अजीब बात है प्रभु, जब तक तो मैं आपकी पूजा अर्चना करता रहा, आपने कोई दर्शन नहीं दिए, आपने कोई लक्षण नहीं दिखाए, आपने कोई मिरेकल नहीं किया, अब आपको मेरे अगरबत्ती के धुएं की इतनी आदत हो गई कि आप सारा धुआं अपनी ओर खींच रहे हो। वो एक कंबल निकाल के लाया, उस कंबल में भगवान श्रीराम की मूर्ति को लपेटा, अलमारी में वापस बंद किया और ताला लगा दिया और कहा अब देखता हूं कैसे आप मेरी अगरबत्ती का धुआं सूंघते हो। अगले दिन जब उसने ओम नमः शिवाय का जाप करना शुरू किया तो उसका आधा दिमाग तो उस अलमारी की तरफ लगा था। तो क्या देखता है कि वो अगरबत्ती का धुआं जो है वो अलमारी में जा रहा है। उसने कहा मैंने तो भगवान राम की मूर्ति को कंबल में लपेट दिया, अब उनको कैसे ये धुआं मिल रहा है। तो उसने देखा तो वो धुआं जो है कंबल के अंदर से उनकी नाक में जा रहा है। कहता अरे भगवान ये तो अति कर दिया आपने, हाँ आपको मेरे धुएं की इतनी आदत हो गई, आपको मेरे अगरबत्ती की खुशबू की इतनी आदत हो गई कि आप भगवान शिव की ओर कोई धुआं जाने ही नहीं दे रहे। और वो इमीडिएटली कॉटन लेकर के आया, कपास लेकर के आया और भगवान राम की जो मूर्ति थी उनकी मूर्ति की नाक के अंदर उसने वो कपास डाल दी और कहा अब मैं देखता हूं आप कैसे सूंघते हो मेरी अगरबत्ती का धुआं, और अच्छे से लपेट दिया। और लपेट करके जो ही उसने किया ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, और अचानक उसके पूरे मंदिर में रोशनी फैल गई। और क्या देखता है कि भगवान श्री राम उसके समक्ष प्रकट हो गए और उसने भगवान श्री राम का विराट स्वरूप देखा कि वो बिल्कुल छत तक उस योद्धा के भेष में खड़े हुए हैं, एक हाथ में धनुष एक हाथ में तीर और उनके हाथ में उसका आशीर्वाद दे रहे हैं, अभय वस्त्र दे रहे हैं और उनके चेहरे पर वह मनमोहक मुस्कान और आजानु बाहु उनकी बड़ी बड़ी बाहें, वह देख करके वह इतना प्रसन्न हो गया, इतना भाव विभोर हो गया, उसकी आंखों से आंसू गिरने लग गए और वह उनके चरणों में लोटपोट हो गया और वह उनके धन्यवाद देने लगा और फिर कहा भगवान मुझे केवल एक मेरा डाउट है, एक केवल मेरे मन में शक है, इसका आप निराकरण करिए। तो उन्होंने पूछा बोलिए क्या है। बोले भगवान जब तक तो मैं आपकी स्तुति करता रहा, आपका वंदन करता रहा, आपकी पूजा करता रहा, आपका नाम स्मरण करता रहा, आपका कीर्तन करता रहा, आपका श्रवणम करता रहा, आपने दर्शन नहीं दिए। पर जो ही मैंने भगवान शिव की स्तुति करी और मैंने आपको कंबल में लपेट दिया तो फिर आपने दर्शन क्यों दिए मुझको, अब इसका क्या भेद है। तो स्वामी ने उसको बोला तुमने पहले भगवान को चित्र का दर्जा दिया था, पर जिस दिन तुम किसी भगवान के चित्र को भगवान का दर्जा दे दोगे तो उस दिन मैं साक्षात तुम्हें दर्शन दे दूंगा। ट्रीट पिक्चर लाइक गॉड, डोंट ट्रीट गॉड लाइक अ पिक्चर। अक्सर हम लोग क्या करते हैं कि हम भगवान को पिक्चर की तरह लटका देते हैं। बोले तुमने क्या किया, तुमने पहले मुझको अलमारी में बंद किया, फिर उसके बाद तुमने मुझे कंबल में लपेटा और उसके बाद भी जब तुम्हारी अगरबत्ती का धुआं मेरी नाक में जाने लगा तो तुमने क्या विचार किया, तुमने कहा यह अगरबत्ती का धुआं श्री राम जो है वह मेरी अपने नाक के माध्यम से अंदर ले रहे हैं, तो तुमने मुझे जीवित मूर्ति मान लिया। जब तुमने मुझे जीवित मान लिया तो तुमने अपनी कपास जो कॉटन है मेरी नाक में डाल दी, तो तुमने मुझे जीवित माना। जिस दिन तुम भगवान की मूर्ति को जीवित मान लोगे या मान लोगे कि ये भगवान साक्षात रूप से बैठे हैं तो मेरे पास कोई चारा ही नहीं है कि मैं अपने आप तुम्हारे सामने प्रकट हो जाऊं। सो भगवान बोलते हैं ट्रीट पिक्चर लाइक गॉड, डोंट ट्रीट गॉड लाइक अ पिक्चर। कि हम भगवान बाबा की तस्वीर तो लटका देते हैं पर हम भगवान बाबा की तस्वीर के सामने झूठ भी बोलते हैं, गलत भी बोलते हैं, सब कुछ करते हैं। बाबा कहते हैं कि अगर आपको इस नवधा भक्ति के अंदर रहना है तो सबसे बड़ा कार्य है कि भगवान के प्रति सदा आप समर्पित रहें संपूर्ण रूप से। मुझे एक छोटी सी घटना इस नवधा भक्ति को लेकर के आ रही है कि हमारे हॉस्टल में एक मेरा मित्र था, वह केन्या से आया हुआ था, वो भी भगवान का अनन्य भक्त था और भगवान ने कहा था कि डिवोशन शुड ऑलवेज बी फॉलोड बाय ड्यूटी एंड डिसिप्लिन। बोले भक्ति मार्ग में हमेशा ड्यूटी और डिसिप्लिन भी रहना चाहिए और हॉस्टल का यह डिसिप्लिन था कि सब बच्चे खाना खाने के लिए हमेशा
डाइनिंग हॉल में रहेंगे और कोई भी व्यक्ति डाइनिंग हॉल में प्लेट में डाल करके अपने कमरे में खाना नहीं खाएगा। अगर वह कमरे में खाना तभी खा सकता है जब उसकी तबीयत खराब हो, अन्यथा हर व्यक्ति को डाइनिंग हॉल में ही खाना खाना है। अब इसको क्योंकि कीनिया से आया हुआ था और इसको लंबा चौड़ा पंजाबी था, उसको नीचे बैठने में तकलीफ होती थी, वह नीचे नहीं बैठ पाता था, तो उसको लगता था कि मैं कुर्सी पर बैठ करके खाना खाऊं, तो वह जल्दी जाता था, खाना डलवा करके अपने कमरे में आ जाता था। जब ब्रह्मार्पणम होता था तो वह भगवान की जो उसका ऑल्टर बना हुआ था, उस अलमारी में जो एक तख्ता था उसके ऊपर प्लेट रखता था और सामने भगवान का ऑल्टर था, तो वह भगवान के ऑल्टर को देख करके ब्रह्मार्पणम बोल करके भोजन खाता था। तो एक दिन भगवान ने कहा कि यू शुड ऑल फॉलो डिसिप्लिन, और उस दिन भगवान ने यह कहानी सुनाई राम और शिव की कि अगर आप भगवान को पिक्चर का दर्जा दोगे तो फिर यू विल नॉट बी एबल टू गेट दैट भक्ति। तो उसको लगा कि भाई मैं तो गलत काम कर रहा हूँ, भगवान की तस्वीर सामने लगी हुई है और रोज भगवान मुझको देख रहे हैं, तो यानी भगवान को मालूम है कि मैं डिसिप्लिन नहीं फॉलो कर रहा। तो उसने क्या किया, एक नैपकिन लिया और नैपकिन ला करके भगवान की तस्वीर के ऊपर डाल दिया। जब भी वह खाना खाने कमरे में आता था तो वह नैपकिन लेके भगवान की तस्वीर पे डाल देता था और कहता था अब ये नैपकिन डाल दिया क्योंकि भगवान तो जीवित है, भगवान को दिख रहा है, अब मैंने नैपकिन डाल दिया तो भगवान को नहीं दिख रहा कि अब मैं क्या कर रहा हूं, तो अब मैं भोजन खा सकता हूं, ये थोड़ा सा डिसिप्लिन तोड़ रहा हूं, और तो भगवान से माफी मांग करके खाता था। अब दो तीन दिन बीत गए तो चौथे दिन भगवान ने वार्डन को बुलाया और वार्डन को बुला करके बोला कि तुमने कैसे कैसे मूर्ख बच्चे हॉस्टल में रख रखे हैं। बोले मैंने बच्चों को एग्जाम्पल दिया दैट गॉड इज लाइव इन द पिक्चर, भगवान हमेशा जीवित अवस्था में रहते हैं, पर ये मूर्ख जो है खाना खाने के लिए कमरे में आता है और मेरे चित्र के ऊपर नैपकिन डाल देता है। क्या भगवान उस चित्र के माध्यम से देख नहीं सकते कि वो नैपकिन मेरे ऊपर डाल रहा है, मैं तो कण कण में व्याप्त हूं, क्या मैं देख नहीं सकता कि वो डिसिप्लिन तोड़ रहा है। उस बच्चे को बोलो कि हॉस्टल का डिसिप्लिन फॉलो करे और उसको प्यार से बोलना क्योंकि उस मन में भगवान के प्रति बहुत भक्ति है। देखो भगवान के ऊपर भी वो नैपकिन डाल करके खाना खाता है ताकि उसको पता ना चल पाए किसी को कि भगवान जो है वह देख रहे हैं। तो देखिए कितना प्रेम स्वरूप है भगवान कि अगर कोई बच्चा गलती भी करता है तो उसको भी भगवान जो है हमेशा प्रेम से देखते हैं। समय बहुत निकल गया है, मुझे आपसे बातें तो बहुत करनी थी पर समय इस बात की इजाजत नहीं दे रहा, तो मैं केवल अपनी बात को पूर्ण विराम देने के लिए एक छोटी सी बात बोलूंगा कि भगवान के चार तरह के भक्त होते हैं। भगवान बोलते हैं मेरे चार तरह के भक्त होते हैं, क्योंकि हम भक्ति मार्ग पर चल रहे हैं तो हमें यह मानना पड़ेगा कि हम कौन से भक्त हैं। तो भगवान के जो चार तरह के भक्त होते हैं, पहला है आर्ता, दूसरा है अर्थार्थी, तीसरा है जिज्ञासु और चौथा है ज्ञानी। अब यह आर्था भक्त कौन होता है? आर्था भक्त भगवान कहते हैं वह व्यक्ति होता है जो जब भी तकलीफ में हो तभी भगवान को याद करता है। जब उसे कोई पीड़ा पहुंचती है, कोई तकलीफ होती है, कोई दिक्कत आती है तो वह भगवान को याद करता है, ओ राम, ओ भगवान, ओम श्री साई राम। अब हमें यह प्रश्न पूछना है, क्या हम आर्था भक्त की श्रेणी में आते हैं कि भगवान को हम तभी याद करते हैं जब हम पर कोई विपत्ति आती है, कोई तकलीफ आती है, कोई मुश्किल आती है? तो मैं कहूंगा हाँ, हम में से अधिकांश लोग आर्था भी हैं, हम अर्थार्थी भी हैं, हम जिज्ञासु भी हैं, हो सकता है हम ज्ञानी भी बन जाएं, पर लेकिन भगवान कहते हैं मेरे अधिकांश भक्त जो हैं वो आर्था भक्त हैं कि जब उनके ऊपर कोई तकलीफ आती है तो वो मुझे याद करते हैं। पर ऐसा नहीं कि मैं जब याद करते हैं तो मैं दौड़ता हुआ नहीं जाता, मैं दौड़ता हुआ पहुंच जाता हूं उनकी उनकी तकलीफ का निवारण करने के लिए। दूसरे होते हैं अर्थार्थी भक्त। अर्थार्थी भक्त वह होते हैं जिनको जब भी जीवन में कोई चीज की जरूरत होती है, कि मान लो आज मेरे पास साइकिल है तो मैं भगवान से कहता हूँ भगवान एक मोटरसाइकिल दिलवा दो, क्या करते हो रोज साइकिल कर करके इतनी दूर से जाता हूं, तो आप मेरे को एक मोटरसाइकिल दिलवा दो, तो भगवान मोटरसाइकिल दिलवा देते हैं। फिर मोटरसाइकिल आती है तो मैं प्रार्थना करता हूँ, अरे भगवान ये बारिश हो रही है, धूप है, सर्दी है, एक कार दिलवा दो, तो भगवान एक आपको कार दिलवा देते हैं। तो आपको जब भी कोई धन संपदा वैभव इन सब की चीजें चाहिए होती है अर्थार्थी, आपको राजपाट चाहिए, आपको सब संसारिक वस्तुएं चाहिए, तो आप भगवान को बोलते हो भगवान मुझको ये दे दो, भगवान मुझको वो दे दो, तो भगवान उसको बोलते हैं। तो अर्थार्थी भक्त भी होते हैं। प्रश्न उठता है क्या हम अर्थार्थी भक्त हैं? तो जवाब रहेगा हाँ,
हम तो अर्थार्थी भक्त भी है। जब हमें कोई वस्तु चाहिए होती तो हम भगवान से ही तो मांगेंगे, भगवान इज माई डिवाइन मदर, मैं भगवान अपनी माँ से नहीं मांगेंगे तो किससे मांगेंगे, तो हम हक से भगवान को बोलते हैं, अरे भगवान मेरे पास तो एक मारुति 800 है, एक बड़ी गाड़ी आ जाए, कोई फोर्ड गाड़ी आ जाए, कोई टोयोटा गाड़ी आ जाए तो मजा आ जाएगा भगवान, मैं आपकी सेवा और अच्छे दिल से करूंगा, यह सोच के हम भगवान से मांगते हैं। और भगवान तो दोनों हाथ कैसे ऐसे हैं, तथास्तु मुद्रा में, भगवान तो देने आए हैं, जो मांगोगे वो मिलेगा, पर सोच समझ करके मांगना, क्योंकि तुम अगर यही मांगते रह जाओगे तो वही मिलेगा, कुछ अधिक मांगोगे, कुछ बड़ी चीज मांगोगे तो वो मिलेगा। फिर होते हैं कुछ जिज्ञासु लोग। जिज्ञासु लोग जो हैं वे उस किस्म के भक्त होते हैं जो भगवान के भक्ति मार्ग पर बहुत आगे तक पहुंच चुके हैं और उनके हृदय में केवल भगवान के बारे में जानने की लालसा है, भगवान को समझने की लालसा है, उनका प्रेम उच्च कोटि का प्रेम होता है, उनके मन में हमेशा प्रश्न रहते हैं कि मैं किस तरह भगवत प्राप्ति कर लूं, किस तरह भगवान के चरणों में अपने आप को समा जाऊं। और जो भगवान कहते हैं मुझे सबसे प्रिय होते हैं वह होते हैं ज्ञानी। ज्ञानी भक्त वह जो इन सब चीजों का अनुभव कर चुके हैं और इन सब चीजों का अनुभव करने के बाद वह रियलाइज कर चुके हैं कि भगवान और वह दोनों एक हैं, यू एंड गॉड आर अलाइक, यू एंड गॉड आर वन। बाबा अक्सर कहते हैं जब कोई भगवान से प्रश्न पूछता है आर यू गॉड, तो स्वामी कहते हैं यस आई एम गॉड बट यू आर ऑल्सो गॉड, द डिफरेंस इज आई हैव नोन इट, यू हैव नॉट रियलाइज्ड इट। यानी कि मैं भी भगवान हूं पर आप भी भगवान हो, फर्क सिर्फ इतना है कि मैं जानता हूं कि मैं भगवान हूं, अभी तुम नहीं जान पाए कि तुम भी भगवान हो। तो स्वामी ने हमको जो ये ऑर्गेनाइजेशन दी है वह इसीलिए दी है कि हम सब जान पाए, पहचान पाए कि अपने अंदर छुपी हुई दिव्यता को इस भक्ति मार्ग पर चल करके इस नवविधा भक्ति के माध्यम से ऊपर ला पाए, ताकि हम भगवान के चरणों में एक बड़ा स्थान प्राप्त कर पाए। अब मैं आपको एक बहुत ही सीक्रेट बात बताने वाला हूं, एक बहुत ही गूढ़ बात बताने वाला हूं। भगवान ने गीता वाहिनी के अंदर प्रश्नोत्तर जो किए हैं उसमें, प्रश्नोत्तर उसमें भगवान से पूछा कि भगवान आपके सबसे बड़े आर्था भक्त का नाम बताइए। आर्था भक्त कौन है? जो पीड़ा में तकलीफ में भगवान को याद करता है। तो आप मानेंगे भगवान ने क्या बोला कि मेरे अभी तक के जीवन काल में, अभी तक सत्युग, त्रेता युग, द्वापर युग और कलयुग का सबसे बड़ा अगर कोई आर्ता भक्त हुआ है तो आप हैरान हो जाएंगे सुन के, वह है द्रौपदी। स्वामी कहते हैं द्रौपदी वॉज द बिगेस्ट आर्ता भक्त आई हैड, और भक्त प्रहलाद, क्योंकि इनको जब भी तकलीफ हुई है इन्होंने भगवान को याद किया है, और जब भगवान को याद किया है भगवान दौड़े चले आए हैं। भक्त प्रहलाद को जब जब हिरण्यकश्यप ने मारने की कोशिश करी, पहाड़ से फेंकने की कोशिश करी, आग में जलाने की कोशिश करी, वो उसने केवल भगवान को याद किया, और जब भगवान को याद किया भगवान साक्षात आ गए। जब द्रौपदी का चीरहरण होने वाला था तो उसने सच्चे मन से भगवान को याद किया तो भगवान आ गए। तो भगवान कहते हैं इसके अंदर से तो सच्चे मन से जब भी मुझे याद करोगे, चाहे तुम आर्ता भक्त भी हो, तो आप सोचो हम अपने आप को यह नहीं सोचे कि अरे मैं तो आर्ता भक्त हूं तो मैं तो निम्न श्रेणी का भक्त हूं, मैं तो बहुत नीचे पायदान में हूं। नहीं, भगवान कहते हैं कि द्रौपदी एंड प्रहलादा वर द बिगेस्ट आर्ता भक्तास वी हैड। फिर अर्थार्थी भक्त कौन है? स्वामी कहते हैं जो मेरे अर्थार्थी भक्त हैं, जो उच्च कोटि के अर्थार्थी भक्त रहे हैं, उसमें सबसे पहला नाम आता है अर्जुन का, क्योंकि उसने मेरी भक्ति करी पर उसकी अपेक्षा थी कि उसको राज मिले, उसको पाठ मिले, उसको नाम दौलत शोहरत सब मिले, और वो चूंकि इन नाम दौलत शोहरत राजपाट के लिए मेरी भक्ति करता था तो सबसे बड़ा अर्थार्थी भक्त है मेरा, कि जिसने धन दौलत और राजपाट के लिए मेरी भक्ति करी। पर मैंने क्या अपने आप को रोका? भगवान कहते नहीं, उसको भी मैंने अपना संपूर्ण दे दिया, सखा भक्ति तक उसको दे दी। और दूसरा स्वामी बोलते हैं जो भक्त ध्रुव था वह भी अर्थार्थी भक्त का सबसे बड़ा उदाहरण है, कि जब उसके पिताजी ने उसको अपनी गोदी में बिठाने से मना कर दिया तो उसने भगवान को अपने तप से प्रेरित किया और वरदान क्या मांगा कि भगवान मुझे आपकी गोद में बैठने का सौभाग्य प्राप्त हो। तो वह व्यक्ति अर्थार्थी भक्त था, उसको भगवान की गोद चाहिए थी, अपने पिता की गोद चाहिए थी, तो उसने उस गोद के लिए भगवान से प्रार्थना करी। तो बाबा बोलते हैं आर्था और अर्थार्थी के दो बड़े भक्त हैं। अब जिज्ञासु भक्त कौन है सबसे बड़ा? यह एक बहुत ही सीक्रेट घटना है, वाकई मैं कह रहा हूं, आप गीता वाहिनी के प्रश्नोत्तर पढ़िए, उसमें आंखें खुल जाती है। और स्वामी कहते हैं मेरा सबसे बड़ा जिज्ञासु भक्त जो है वह राधा है।
जो राधा भक्ति है, राधा जो है वह सबसे बड़ी जिज्ञासु भक्त है, और दूसरे बड़े जिज्ञासु भक्त का नाम है उद्धव, जिन्होंने उद्धव गीता भी लिखी। स्वामी कहते हैं उद्धव जो कि भगवान के कजिन थे, भगवान के भाई थे श्री कृष्ण के, वह मेरे सबसे बड़े जिज्ञासु भाई थे। फिर प्रश्न उठता है कि स्वामी आपके ज्ञानी भक्त कौन हुए? तो जो चार संत थे, सनक, सनंदन, सनातन, जो कि ब्रह्मा जी के मानस पुत्र थे, भगवान कहते यह ज्ञानी जो थे यह मेरे ज्ञानी भक्त रहे हैं। और उन्होंने एक और भक्त का नाम लिया, वह है सुखदेव मुनि, जो कि वेद व्यास के सुपुत्र थे। वेद व्यास वह है जिन्होंने महाभारत की रचना करी, उनके सुपुत्र सुखदेव मुनि जिन्होंने परीक्षित को भागवत की कथा सुनाई, जिनकी वजह से भागवत कथा इस आज तक हम लोगों के बीच में है। तो भगवान कहते हैं सुखदेव मुनि दूसरे बड़े ज्ञानी भक्त थे। तो आइए हम इन सब भक्तों से प्रेरणा लेवें और अपने जीवन को सार्थक बनाएं। अगर हमको भक्ति मार्ग पर चल करके भगवान को प्राप्त करना है तो यह जो नवविधा भक्ति स्वामी ने दिया है, इस नवविधा भक्ति को हम अपने जीवन में उतारने का प्रयास करें और भगवान से प्रार्थना करें कि हमको हर एक भक्ति देवे, हमें हर एक भक्ति देने का मौका मिले, ताकि हम इन भक्त के पदों पर चल करके भगवान के चरणों में विलीन हो जाए। आप सबका बहुत धन्यवाद। साई राम। साईराम त्रिभुवन भैया, आई डोंट नो वेदर देर इज भक्ति इन हार्ट और नॉट, पर आंसू तो रुकने का नाम ही नहीं ले रहे थे। थैंक्स विल बी ए वेरी स्मॉल वर्ड टू एक्सप्रेस आवर ग्रेटिट्यूड। आई एम श्योर मेनी ऑफ आवर स्टूडेंट्स विल एग्री विथ मी। वी विल विश कि प्रेम की ये गंगा की ये धारा उछल उछल के इसी तरह से अनंत समय तक प्रवाहित होता रहे। However, we are all limited by time. We will be waiting eagerly for the blessed evening to come, and we again meet you. समस्त विद्यार्थी मान को अनुरोध, निजर प्रश्नावली को WhatsApp माध्यम रे हमको जनाइबे। त्रिभुवन भैया से सबुर उत्तर संध्या अधिवेशन ने देबे। हमर ग्रीष्म शिक्षा शिविर रा शेष पर्याय रविवार ठार आरंभ होउची एवं यहाँ मुख्यतः इंग्लिश भाषा हेबो। जो मैंने यही शिविर योगदान पे इच्छुक आज मध्यान 12 मध्य जनाइबे। एवं महाप्रभु श्रीमुखर निःसृत भजन पे अपेक्षा करिबा। गोविंद जय जय गोपाल जय जय गोविंद।
गोविंद जय जय गोपाल जय जय बोलो गोविंद जय जय गोपाल जय जय गोविंद जय जय गोपाल जय जय बोलो गोविंद जय जय गोपाल जय जय राधा रमण हरि गोविंद जय जय राधा रमण हरि गोविंद जय जय गोविंद जय जय गोपाल जय जय गोविंद जय जय गोपाल जय जय गोविंद जय जय गोपाल जय जय राधा रमण हरि गोविंद जय जय शांति शांति शांति।